اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محمد شاطر رحمت الله علیه نے فرمایا کہ پی صدر دین نے تم کو جو گنان دیے ہیں وہ قرآن شریف کی تفسیر ہے. ہمارے گنانوں میں قرآن شریف کی تفسیر کے علاوہ دل کو نرم کرنے والی بہت سی چیزیں ہیں اور ہم کو اس بات کے لیے گھڑی گھڑی یاد دلایا ہمارے پیروں نے کہ تم لوگ خوش نصیب ہو کہ ایسا مذہب تمہیں ملا ہے. اسلام جو سچا دین ہے, اللہ کا دین ہے, ہر نبی کا مذہب اسلام تھا. جتنے بھی 124,000 نبی آئے انہوں نے خدا تعالیٰ کے حکم سے لوگوں کو اسلام کی تعلیم دی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا پروگرام ڈو اسمائلی ریئلی فالو دیئر گنانز. ہمارے محترم گیسٹ علی پنجوانی ہمارے ساتھ موجود ہیں بہت اہم پیغام کے ساتھ. ویسے تو بہت ساری مختلف چیزیں ہیں جن میں ہمارا تنازع ہے, ہمارا اختلاف ہے اسماعیلی مذہب کے لیے, لیکن ان تمام باتوں میں جہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ نماز نہیں دعا ہے, تو جہاں پر یہ کہتے ہیں کہ باطنی نہیں ظاہری روزہ ہے, بہت ساری چیزیں ہمارے بیچ اسماعیلیوں کے بیچ اختلاف میں, وہاں پر قرآن اور گنان کے حوالے سے بھی بہت سارے کانسیپٹ کلیئر نہیں ہیں اسماعیلی جماعت کے, اور کچھ ایسی چیزیں جن کے بارے میں ہم اور جاننا چاہتے ہیں. ہمارے بیچ علی پنجوانی بھائی ماشاءاللہ سے اسماعیلی جماعت میں کئی عرصے تک, کافی عرصے تک ان کو ایز اے ٹیچر پڑھاتے رہے, گنان سے واقف ہیں, ان کے مذہب سے واقف ہیں. ان سے ہم نے رابطہ کیا کہ کچھ گنانوں میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو بہت کنفیوزنگ ہے, قرآن سے میچ نہیں کرتی, یا پھر ان کے عقیدے ایسے نہیں, کیا مسئلہ ہے, کیا مسائل ہیں. علی بھائی سے ہم رابطہ کیا, ماشاءاللہ انہوں نے ہمیں ٹائم دیا آج کے پروگرام کے لیے. یہ پروگرام ایک دن پہ منحصر نہیں, اس کے کئی پارٹس آنے والے ہیں, اس کے کئی حصے ہوں گے. اگلے جمعے کو ایک اور گنان کے حوالے سے پروگرام رہے گا. اگر آج کا پروگرام انشاءاللہ آپ کو پسند آتا ہے اور کچھ آپ کے دلوں پر اثر ہوتا ہے, اسماعیلی جماعت اس کو کچھ سمجھتی ہے, تو ہمارا اگلا پروگرام بھی ضرور دیکھیے گا تاکہ تمام کانسیپٹ, تمام عقائد کلیئر ہو جائیں. ٹاپک ہے ہولی گنان, یعنی کہ اسماعیلیوں جس کو وہ ہولی گنان یعنی گنان شریف کہتے ہیں, اس کے حوالے سے. السلام علیکم علی بھائی. جی علی بھائی آپ کا مائک. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی آپ باقاعدہ آغاز کیجئے پروگرام میں, اور آپ آج کیا سمجھانا چاہ رہے ہیں اور ہمیں کس طرف ہماری رہنمائی کریں گے. پروگرام اوور ٹو یو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, رب زدنی علما, سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. دیکھیے یہاں پہ جو میں آج کا جو میسیج میں میری اسماعیلی برادروں کو دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ ایچ اینڈ ایوری اسماعیلی مسٹ لسن دس پروگرام. کیونکہ دیکھیے میں آپ کو بتاؤں تو اسماعیلی جو مذہب ہے, اگر ہم انڈیا کی بات کریں یا پاکستان کی بات کریں, تو یہاں پہ جو ہے وہ
तकरीबन आज से 700 साल या 800 साल, या आप कह सकते हैं कि मैक्सिमम 850 इयर्स बैक, पीर सदरुद्दीन यहाँ पे आए थे हिंदुस्तान पाकिस्तान के अंदर। और उन्होंने जो है, जो लोग वो टाइम पे, जिसके अंदर जो है सिंधी शामिल है, जो खास करके पाकिस्तान के सिंध के हैं, अपार्ट फ्रॉम दैट जो है इंडिया के जो है वो लुआना कम्युनिटी थी, और जिसके अंदर से आज के जो खोजे इंडिया के अंदर जो बने हैं वो मेजोरिटी लुआना थे। और उसके अलावा कन्वी पटेल, और ये पटेल की तीन कम्युनिटी छोटी बड़ी थी, जिसके अंदर मोची है, कन्वी पटेल है, ये लोग थे, और जिसकी जिसको जो है आज मोमना के नाम से या मोमिन के नाम से जाना जाता है। मेरी आवाज तो क्लियर है ना अल्हम्दुलिल्लाह जी? सो यहाँ पे जो है, देखिए, अब मैं अगर बात करूँ तो मैं जो है गुजराती, अगर खोजे की बात करें तो जैसे मैंने आपको बताया कि खोजे जो है वो लुआना थे, यानी जलाराम बापा जो है उसको मानने वाले थे, ठीक है। सो जब मैं ये सोच रहा था कि भाई मेरे बाप दादा जो है, यानी मेरे जो फोर फादर है, तो वो तो हिंदू थे, तो वो इस्माइली कैसा बन गए? यानी सीधा सीधा अगर मैं बोलूँ तो भाई जलाराम बापा को छोड़ के वो ये आगा खान बापा को कैसा पकड़ लिए? तो अगर आज भी आपको इस्माइली से बात करेंगे तो उसका एक पॉइंट ये रहेगा कि भाई हमारे बाप दादा से ये चलता आ रहा है, यानी हमारे बाप दादा जो करते थे हम वो काम कर रहे हैं, ठीक है। आपने भी ये सुना होगा, और तकरीबन जो है वो आपको इस्माइली के पास से जो है ये बात सुनने को मिलेगी। और एक चीज भी वो बोलते हैं कि अगर भाई हमको इस्माइली धर्म धर्म के अंदर अल्लाह ताला ने पैदा किया है, तो उसका मतलब है कि अल्लाह चाहता है, नौज बिल्ला, कि हम इस्माइली बने, ठीक है। ये चीज आपको सुनने को मिलेगी। सो यहाँ पे मैं वो कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर करना चाहता हूँ कि हमारे जो बाप दादा थे वो उतने बेवकूफ नहीं थे। मैं सीधा सीधा आपको वर्ड यूज कर रहा हूँ माफी के साथ, कि बेवकूफ यानी कम अक्कल नहीं थे, कि भाई उन्होंने जलाराम बापा को छोड़ के आगा खान बापा को पकड़ लिया, ठीक है। अगर आप गिनानो, खास करके जो है पीर सदरदीन के गिनांस अगर आप स्टडी करेंगे, तो उसके अंदर से आपको खुल्ला खुल्ला तौहीद मिलेगा, उसके अंदर से आपको इस्लाम मिलेगा, उसके अंदर से आपको 5 वक्त की नमाज का कॉन्सेप्ट मिलेगा, उसके अंदर से आपको रोजे का कॉन्सेप्ट मिलेगा, उसके अंदर से आपको इस्लाम के जो भी पिलर्स है या इस्लाम की जो भी क्रियाएं हैं वो चीजों का कॉन्सेप्ट गिनानों के जरिए आपको मिलेगा। तो आज वही चीज मैं मेरे इस्माइलियों के सामने क्लियर करना चाहता हूं कि अगर आप ये चाहते हैं कि जो हमारे बाप दादा हिंदू थे, और हिंदू में से वो जिस धर्म के लिए आए थे, अगर वो धर्म आपको जानना है, अगर आपको गिनानों को समझना है, जानना है, तो वो है इस्लाम, इस्लाम एंड इस्लाम, ठीक है। तो उसके लिए जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, पीर सदरदीन की हिस्ट्री भी मैंने बताई, और ये जो मैंने हिस्ट्री आपको पीर सदरदीन की मोटी मोटी बताई वो कोई मेरे घर की बात नहीं है। मैं आपको जरा कैमरा लाइव करके जो है शो करना चाहूंगा। देखिए, ये जो किताब आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी वो गुजराती के अंदर है, उसका नाम है पीरोनो इतिहास, यानी जो पीर जो आए हैं उनकी हिस्ट्री है, और उसके अंदर मैंने जो ये आपको बताया है वो है पीर सदरदीन का हिस्ट्री जो है, पीर सदरदीन मैंने आपको जो बताया, ये इस्माइली की किताब है, ये कोई बाहर की किताब नहीं है। अगर आप इसके ऊपर गौर करेंगे, इस्माइली एसोसिएशन फॉर इंडिया का ये प्रकाशित की गई हुई किताब है। देखिए, मैं हाईलाइट कर रहा हूँ ताकि मेरे इस्माइली भाइयों को ये बात पता चले, ठीक है। और इसके अंदर ही पीरों के इतिहास में अगर आप पीर सदरदीन के अंदर आप जाएंगे तो उसके अंदर खुला खुला लिखा है कि यहाँ पे जो है हिजरी सन 665 के अंदर, यानी आज से आप तकरीबन आप समझ सकते हैं कि आप समझ लीजिए नियर अबाउट 800 ईयर्स बैक, ठीक है, पीर सदरदीन इंडिया के अंदर आए। अच्छा, यहाँ पे और एक चीज भी इस्माइलियों को गौर करने की जरूरत यह है कि ये जो पुरानी दुआ है, देखिए मैं ये दुआ की बात नहीं कर रहा हूं, मैं जूनी दुआ की बात कर रहा हूं, जो जो 18 पाठ की थी और गुजराती के अंदर थी, ठीक है। ये जो पुरानी दुआ है वो दी है अली शाह ने, यानी कि आज अभी से जो है थर्ड इमाम ने, ठीक है। यानी जो है इस्माइली, जो हमको जो इस्माइली बनाया गया वो बनाया गया था आज से तकरीबन 800 साल पहले, ठीक
और ये दुआ जो आई जूनी, नई नई जूनी वाली पुरानी दुआ जो आई पुरानी वाली। वो आई, हाँ पुरानी वाली दुआ 18 पार्ट की दुआ जो आई तकरीबन 200 साल पहले। तो हमारे बाप दादा जो है वो 600 साल कौन सी इबादत कर रहे थे? अब समझ रहे बात को भाई? बिल्कुल दुआ तो बिल्कुल अभी आई ना, तो कुछ तो इबादत कर रहे होंगे। तो वो कौन सी इबादत थी और पीरों ने क्या कहा है और बाद में किस तरीके से उसको चेंजेस किया गया, किस तरीके से पूरा धर्म जो है उसको अधर्म में, देखिए धर्म जो है उसको अधर्म में यूज कर रहा हूं, कि धर्म को कैसे बदलाया गया, क्या वजह रही, ये सारी चीजों पे इंशाल्लाह हम आज डिस्कशन करेंगे। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया अली भाई। एक और रिक्वेस्ट करेंगे कि यहाँ पे मोस्टली हमारे जो व्यूअर्स हैं वो पाकिस्तान से भी होते हैं, जिनको गुजराती समझ नहीं जी आती है, और मोस्टली जो आप वर्ड्स यूज कर रहे हैं वो जरा इंडिया के इलाके में, तो मैं थोड़ा सा कभी कभी कर बीच में ट्रांसलेशन करना चाहूँ तो मुझे इजाजत दीजिएगा। दूसरा, आप जिस चीज का भी हवाला देंगे वो बेशक आप गुजराती में दिखाइएगा, लेकिन हमारी रहनुमाई के लिए उसे उर्दू में जरूर एक्सप्लेन कीजिएगा। जी अली भाई, तो ये आपने बहुत इंशाल्लाह। अच्छा पॉइंट यूज किया। ठीक है जी, कंटिन्यू कीजिएगा। देखिए अभी मैं जो है स्टार्ट करूंगा वो है कलीमा से ही, कि इस्माइली का जो कलीमा है, देखिए बुनियाद जो है वो तो कलीमा ही है, कोई भी जो धर्म है कि उसका उसका शहादा क्या है, वो किस चीज की गवाही देते हैं, ठीक है उसको हम कहेंगे कलीमा। तो कलीमा से अगर मैं स्टार्ट करूं तो कलीमा जो है, अगर मैं इस्माइली गिनानों का आपको हवाला दूं तो पीर शम्स का मैं गिनान का आपको हवाला दूंगा। वो गिनान जो है वो मैं आपको जो है मेरे सामने स्क्रीन पे रखना चाहूंगा। इवन पीर सदरुद्दीन का भी गिनान है मेरे पास, ठीक है। तो ये गिनान के जरिए से ही आप समझ सकते हैं कि इस्माइली का जो कलीमा है, इस्माइली जो कलीमा पढ़ते हैं वो कौन सा है, और पीर ने जो गिनान के थ्रू जो कलीमा दिया था वो कौन सा है। और इवन इमाम का फरमान भी मेरे पास है, लेकिन अभी मैं फरमानों के अंदर नहीं जाऊंगा, मैं जो है खाली गिनान के थ्रू ही ये बात को समझाने की आपको कोशिश कर रहा हूँ। तो ये देखिए मेरे सामने एक किताब है जिसके अंदर आप ये गिनान देख सकते हैं यहाँ पे इजीली, ठीक है ये शो हो रहा है गिनान जी, हाँ बिल्कुल हो रहा है, बिल्कुल। ठीक है जी। देखिए इसके अंदर गुजराती के अंदर जो लिखा हुआ है वो, मुल्ला ते जे मुंह से आप करे जिक्र खुदा का जाप, यानी मुल्ला का मतलब होता है मुसलमान, ठीक है। मुसलमान वो है जो मुंह से आप करे जिक्र खुदा का जाप, यानी अल्लाह की जो इबादत करते हैं, ठीक है। पढ़े कलाम ने किताब कुरान, अल्लाह बिन न बुझे दूजा नाम। देखिए यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, फिर ये बता रहे हैं कि वो जो है अल्लाह के अलावा दूसरे किसी की भी इबादत, यानी दूसरे किसी का जिक्र ना करे, और पढ़े कलाम में कुरान, यानी कुरान पढ़े। देखिए ये ज्ञान के अंदर सारी चीज आ रही है, ठीक है। बेशक जई मिसी बेशक ते देवे बांग, जेम आपन सुने कानो कान, यानी देवे ये जो मुर्गा जो है अजान वो की जब बात हो रही सुने अजान, हाँ तो यहाँ पे जो है ये बांग मतलब जो आपने जो बताया अजान जब होती है तो अपने कानों से वो अजान सुनने की बात है, और 5 वक्त नमाज पढ़े भला कहे गुर सोहदेव। कितने वक्त नमाज की बात है, साचा पांचवा। कहिए सोही मुल्ला, और वही सच्चे जो है वो मुसलमान है, ठीक है। और अल्लाह कलमा अकबर, का जो गिनान है उसके अंदर अगर आप नीचे आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पे मैं पूरा ये गिनान के अंदर नहीं जा रहा हूँ, ये आपके स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा है मेरी उंगली जहाँ पे, उसके अंदर क्लियर लिखा है कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद या रसूलुल्लाह, ठीक है। ये इसमें इसके अंदर आपको कहीं पे भी अलियुन अमीरुल मोमिनिन अलीउल्लाह नौजुबिल्ला देखने को नहीं मिलेगा, ठीक बेशक है। ये इस्माइली के ही गिनान है, ठीक है। और ये गिनान का मैंने आपको हवाला भी दिया, ठीक है। और पीर सदरदीन का गिनान मैंने आपको बताया, ठीक है। तो ये हो गई जो है कलमे की बात। और अगर आप बात करेंगे नमाज की, कि भाई नमाज का जिक्र का, ये इस्माइली आजकल क्या कहते हैं कि भाई हमारे लिए जो हमारी दुआ है वही नमाज है, ठीक है। आपने बेशक सुना होगा इस्माइली होते कि हमारे बिल्कुल। लिए जो दुआ है वो नमाज है, और यहाँ तक भी बेचारे बोलते हैं कि भाई कुरान के अंदर नहीं है नमाज कैसा पढ़ना है, क्योंकि उनके जो स्कॉलर्स है वो इनको इस तरीके से झपट में लेते हैं बिचारों को, कि उनको इधर से उधर घुमाएंगे उधर से उधर घुमाएंगे, तो वो बता देंगे कि भाई कुरान के अंदर नहीं है कि नमाज कैसा पढ़ना है, ठीक है। तो अभी मैं जो आपके सामने स्क्रीन पे शो कर रहा हूँ वो किताब का नाम है कलाम मौला,
और ये आज भी इस्माइलियों के यहाँ पे, इंडिया की अगर मैं बात करूँ तो जारत के अंदर जब कोई इस्माइली दुनिया से चला जाता है, उसकी जब जारत की मजलिस होती है, तो वो मजलिस के अंदर ये कलामे मौला की किताब पढ़ी जाती है, ठीक है। और वही किताब के अंदर कलाम नंबर 163, ठीक है, कलाम पहली नंबर मैं आपको मैं कोट कर रहा हूँ। माजरत के साथ आपको जी इंटरप्ट करी, क्योंकि पहली बात जो है, आपने जो पहला किनान पढ़ाया उसमें तो साफ लिखा है कि मोमिन वो है जो किसी और को मदद के लिए ना पुकारे, इवन किसी का ठीक है ना, जिक्र करने किस का मना है ना, मना बेशक। है। तो यानी कि ये तो खुला तजाद नहीं हो गया कि अब जो दुआ है उसमें तमाम दुआएं हाजिर इमाम से मांगी जाती है, जबकि पीर सदरुद्दीन कहते हैं कि वो तो सही नहीं है, वो तो गलत है। तो ये तो बहुत मेजर कॉन्ट्रडिक्शन आप बता रहे हैं इनके अभी के मजहब में, और पीर सदरुद्दीन के अकीदे के मुताबिक ये तो मैच ही नहीं करता। इवन कलमा अलग हो गया, उसके बाद इतनी सख्त मनाही कि तुम किसी और को भी नहीं पुकार सकते, ये तो पीर सदरुद्दीन तो तौहीद का हुक्म लेके गए ना, उसी का प्रचार करके गए माशाल्लाह से। तो ये तो बहुत जी नहीं, शॉकिंग है मेरे लिए माशाल्लाह। जी आगे कंटिन्यू कीजिएगा। ये बेशक आपने जो है बहुत ही सही फरमाया, और इसीलिए मैं कह रहा हूं कि हमारे जो बाप दादा थे वो इतने बेवकूफ नहीं थे कि जलाराम बापा को छोड़ के आगा खान बापा को पकड़ लेवे। अगर बापा को ही पकड़ना था तो जलाराम बापा क्या बुरे थे, आप समझ रहे हैं बात को। वहां पे तो जो है ये 12.5% का भी मसला नहीं था, ठीक है। तो ये इस्माइलियों को समझना जरूरी है कि हमारे बाप दादा की जो दावत हुई थी वो इस्लाम पे हुई थी। और आज के जो स्कॉलर्स है ना, वो अगर ये बात अगर कोई इस्माइली बच्चा जाके अगर स्कॉलर से पूछेंगे तो वो क्या बोलते हैं मालूम है, ये तो वो टाइम की बात थी, ये तो जो है सिंबॉलिक बात है। लेकिन भाई सिंबॉलिक का मतलब तो पहले आप समझ लें, सिंबॉलिक का मतलब होता है कि फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, ये देखिए आ गया एक्सोटेरिक एंड एसोटेरिक वाला, ये खलील अंदानी है बिल्कुल ना, ठीक है। उन्होंने तो आपकी ये जो बात पे कर दी बात। एक्सोटेरिक, हाँ, तो यही मैं, क्योंकि ये लोग ही इस्माइलियों को सिखाते हैं। तो भाई व्हाट इज मीनिंग ऑफ सिंबॉलिक, आज मैं पहले एक मिनट लेके सिंबॉलिक को क्लियर करना चाहता हूँ। सिंबॉलिक उसको बोलते हैं कि फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, ये इस तरीके से होगा, ये उसका सिंबल है, ठीक है। जैसे कि अल्लाह ने कुरान के अंदर फरमाया नूरन अल्लाह नूर, अल्लाह की मिसाल देके कि भाई अल्लाह की मिसाल ऐसी है, ठीक है, उसको बोलते बेशक सिंबॉलिक। लेकिन जब कोई बात आपको सीधा सीधा कही जाए, यहाँ पे खलील अंदानी अगर देखे, भाई मैंने जो गिनान पेश किया था उसके अंदर जो कलमा लिखा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद या रसूलुल्लाह, तो उसमें कौन सी सिंबॉलिक बात है बताए। और नौजुबिल्ला अलियुन अमीरुल मोमिनिन अलीउल्ला मिलाने से कौन सी बात प्रैक्टिकल हो जाती है, आप समझ रहे बात को। बहुत अब बहुत सिंबॉलिक जबरदस्त। से कौन सी बात असलियत में फर्क आ जाएगी, अगर मैं इसमें नौजुबिल्ला अमीरुल मोमिनिन अलीउल्ला अमीरुल मोमिनिन अलीउल्ला मिला लूंगा, तो ये तो अकल की बात है ना। अच्छा 5 वक्त की नमाज पढ़ना है, जहाँ यहाँ पे लिखा है, उसमें कौन सी सिंबॉलिक बात है कि भाई नमाज आपको 5 वक्त की पढ़ना है, ठीक है। कुरान आपको किताब कुरान पढ़ना है, कौन सी सिंबॉलिक बात है उसके अंदर। अल्लाह बिना न बुझे दूजा नाम, अल्लाह को छोड़ के और किसी का भी जिक्र नहीं करना है, तो ये गिनान के अंदर कौन सी सिंबॉलिक बात है आप बताइए मुझे। और कोई ऐसी बात है कि जो खुला इस्माइलियों को समझ में ना आवे। देखिए ये जो गिनान है ना, जैसे अभी आपने अबू अली की जो क्लिप चलाई थी उसके अंदर अबू अली ने सुल्तान मोहम्मद शाह का फरमान कोट किया। ठीक सुल्तान मोहम्मद शाह ने फरमान के अंदर फरमाया कि पीर सदरुद्दीन ने जो है तुम्हारे लिए जो गिनान जो बनाए हैं वो कुरान की तफसीर में से बनाए हैं, ठीक है। यानी कि बेशक हो सकता है कि भाई चलो ये पूरे हिंदू थे, उनको कुरान समझने में दिक्कत होगी, तो पीर सदरुद्दीन ने गिनान के अंदर कुरान को समझाने की कोशिश की, तो वो तो समझ में आया भाई। अभी ये गिनान ही अगर आप बोलेंगे कि ये जो है वो सिंबॉलिक है और अलग है, तो फिर इसको समझाएगा कौन, आप समझ रहे बात को। बिल्कुल फिर पीर बिल्कुल। सरदारदीन ने ऐसा काम क्यों किया। जंजीबार का फरमान, पीर सदरुद्दीन ने जो गिनान बता कर दिए उनमें कुरान का पूरा मगज निकाल कर हिंदुस्तानी जबान में सुनाया गया। एक और उनका फरमान अहमदाबाद का, कहते हैं कि पीर सदरुद्दीन ने आपकी जबान में गिनान बनाने के लिए बहुत मेहनत की, इसी वजह से ताकि आप उसे समझ सके। तो अली भाई की बात
उनके जो किताब के स्कैन और प्लस इनकी जो उर्दू की किताबें हैं इतरब की, बिल्कुल एग्जैक्ट मैच करिए। ये हमारे अपने घर की घड़ी नहीं, ये इस्माइली किताबों से है, स्कैन आपके सामने मौजूद है। जी अली भाई, नहीं, और ये जो आपने जो अभी फरमान का हवाला दिया ना, मेरे पास वो फरमान गुजराती लैंग्वेज में अवेलेबल है। ये जो फरमान अभी आपने बताया प्रूफ करता है। वो फरमान मेरे पास गुजराती लैंग्वेज में अवेलेबल है, जो आपने उर्दू में वहां पे बताया, ठीक है। और बाकायदा ये सुल्तान मोहम्मद शाह का फरमान है। और यहाँ पे जो है ये अभी इस्माइली जो स्कॉलर्स है उनको मैं बताना चाहूंगा कि भाई आप जितना इस्माइली यूथ को, नौज बिल्ला मैं कहना चाहूंगा, बेवकूफ समझ रहे हैं, उतना ये लोग अभी नहीं रहे। आप उनके, हमारे बाप दादा को बेचारे पढ़े लिखे नहीं थे, जो भी वो इस मिशनरी ने आके बोल दिया वो सुन लेते थे, लेकिन आज का जमाना वो नहीं है। ये जो है ना, आपको ये अपनी थीम चेंज करनी पड़ेगी। इसोथेरिक एंड एक्सोथेरिक वाली जो थीम है, यू नीड टू चेंज दैट थीम, और आपको हक की बात कहनी पड़ेगी, वरना कल कयामत के दिन आपका गिरेबान बराबर पकड़ा जाएगा। आप ये मत सोचिए कि आप छूट जाएंगे। आप भी जो है इसके ऊपर गौर करें। देखिए, जो भी तनख्वाह, जो सैलरी आपको मिलती है, वो दुनिया की हद तक ही रहेगी, आखिरत में कुछ काम में नहीं आएगी। तो ये खलील अंदानी और जितने भी स्कॉलर्स है दूसरे, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप जो है ये चीजों के ऊपर गौर करें। और प्लीज, अगर आप गौर नहीं करना चाहते, तो भी मेरे प्यारे भोले भाले इस्माइलियों को बेवकूफ बनाना बंद कर दीजिए। ये मेरी आपसे दरखास्त है, रिक्वेस्ट है। और मैंने आपको जो बात किया कलाम मौला की, तो यहाँ पे मैं आपको बता रहा था कि नमाज का जो हुक्म है, देखिए ये है कलाम नंबर 163, आपके स्क्रीन के ऊपर आपको शो हो रहा है। देखिए, उसके ऊपर आप गौर करिए। अभी भी मैंने नमाज का जो भी पहला गिनान पढ़ा, फिर सदर दिन का, उसके अंदर भी है, और ये कलाम मौला के अंदर है, जो नमाज बंदगी हक की करे। देखिए, यहाँ पे दुआ बंदगी नहीं है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है, जो नमाज बंदगी हक की करे सो उठे बीच अंधेरी रहन, यानी जो आधी रात में उठे, सो नफल नमाज 5 थी अद की करे, मींस एक्स्ट्रा नमाज 5 टाइम से ज्यादा पढ़े, कि 5 तो है कर्ज देन, यानी कि 5 तो अल्लाह का आपके ऊपर कर्ज है। देखिए, मैं उसको और ज्यादा हाईलाइट करता हूं ताकि आपको अच्छे से देख सके। कलाम है मौला, कलाम नंबर 163, आज भी इस्माइली जमात खाने के अंदर ये पढ़ी जाती है। हो सकता है कि ये प्रोग्राम के बाद ये लोग वापिस ले ले, क्योंकि बहुत सारी किताबें वापिस ले ली गई है, लेकिन अभी तो ये अवेलेबल है। इस्माइली की लाइब्रेरी के अंदर भी मिलती है, तो ये गौर करे। और जो है ये यहाँ पे खुला खुला 5 वक्त की नमाज का जिक्र किया है। इवन यहाँ तो एक्स्ट्रा नफिल नमाज तहज्जुद के बारे में, आधी रात को जो नमाज है, तहज्जुद की नमाज के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो ये भी जो है इस्माइली की ही किताब है, कलाम है मौला, कलाम नंबर 163, ठीक है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस्माइली की जो इबादत है वो नमाज थी, दुआ नहीं, ठीक है। बेशक इस्माइली की जो इबादत थी वो नमाज है, दुआ जो है वो बाद में अली शाह ने, शुरुआत उसकी हसन अली शाह ने की, और बाद में जो है अली शाह ने धीरे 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 जो है पूरा घुमा लिया, और सुल्तान मोहम्मद शाह जो है ये चीज पे कामयाब हो गए। और सुल्तान मोहम्मद शाह के टाइम पे भी जो है मुखालिफत तो हुई थी, लेकिन फिर भी उन्होंने जो है लोगों को अपने कंट्रोल में कर लिया। सो यहाँ पे जो है इस्माइलियों को जो समझने की बात है कि मेरा बाप दादा का जो धर्म है, मेरे फोर पेरेंट्स है, वो कोई भी खोजा बनने के लिए या आगा खान बापा की पूजा करने के लिए अपना हिंदू धर्म छोड़े नहीं थे। वो केवल और केवल उनकी दावत इस्लाम के नाम पे हुई थी, बेशक बिल्कुल ठीक है। और अगर मैं आपको बात करूं, देखिए आज आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं कि हर एक इस्माइली जो है बेचारा अपनी मेहनत की कमाई में से 12.5% जो है वो इमाम साहब को दशोन पेश करता है, ठीक है। अगर आप इमाम साहब, अगर आपने आप जो है ना अबू अली की वाइज अगर आपने सुनी हो, तो अबू अली जो है उसने अपनी वाइज के अंदर कि इस्माइली के जो इमाम है, यानी जो हसन अली शाह इंडिया के अंदर आए थे, तब हसन अली शाह की हालत बहुत ही खराब थी, और यहां तक उसने अपनी वाइज में बोला है
कि हसन अली शाह जो है उससे तो फकीर आपको अच्छी कंडीशन में दिखेंगे। ठीक है, ये वॉइस की क्लिप आपने सुनी होंगी, अगर नहीं तो ये क्लिप जो है छोटी सी है, इंशाल्लाह जो है हम चला देंगे। ठीक है, सो ये अबू अली की वॉइस में है और ये बाकायदा हालत हम सब भी जानते हैं कि इमाम की हालत क्या थी। और आज अगर आज के अगर आप इमाम की बात करें तो उनकी जो वेल्थ है वो दुनिया के टॉप रिचेस्ट पर्सन के अंदर वो आते हैं। ठीक है, सो ये पूरे पैसे जो है मेरे भोले भाले इस्माइलियों की जेब से गए हुए हैं। ठीक है, और वो भी दीन के नाम पे गए हुए हैं, लेकिन जो 12.5% दशोन जो है मेरे भोले भाले इस्माइली दे रहे हैं, तो मैं उनको बताना चाहूंगा वही कलाम है मौला का, कलाम नंबर जो है 183 के ऊपर जो है, कितना आपको देना है उसके बारे में जिक्र किया गया है। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, देखिए, बरकत होवे माल में उसके जो जी कोई देवे जकात। देखिए यहाँ पे वर्ड भी जका यूज किया है, वो है जकात, दशोन नहीं है। जकात दिए बरकत माल की, सही कर मानो ए बात, जकात सोहो ऊपर अढ़ाई, जो गुजरे एक साल, जिने दिया ईमान सू उसका हलाल हुआ माल। देखिए हलाल का भी यहाँ पे तज़किरा हो गया। बेशक ठीक। अच्छा आप अरे समझ रहे हैं बात को? बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल, यानी कि क्लियर। वैसे कोई इस्माइली हमें कहता है कि कुरान में कहाँ है 5 वक्त, आपने 5 वक्त कुरान में तो हम साबित करते ही हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज आपने इनकी ही किताबों से 5 वक्त नमाज के अलावा नफली नमाजें भी साबित कर दी अल्हम्दुलिल्लाह। इसके बाद जकात का ये लोग कहते हैं कि जकात उस वक्त की थी, तो ये तो पीर सदरुद्दीन का भी यही अकीदा और यही तालीम थी, तो कहाँ गड़बड़ हुई देखते जाते हैं। जी अली भाई, और इंकशाफात कीजिए प्लीज। जी, अभी देखिए यहाँ पे जो है, जो जकात की बात हुई है, सोहो ऊपर अढ़ाई यानी 100 पे 2.5% जो गुजरे एक साल। देखिए यहाँ जो है इस्लाम का जो कानून है 2.5% वाला, 1 ईयर, अगर वो भी किस पे, आपकी वेल्थ पे है, आपकी कमाई पे नहीं है, यहाँ पे भी एक साल अगर उसके ऊपर गुजर गया तो ही आपको 2.5% देना, यानी महीने महीने 12.5% इमाम साहब को देना नहीं है। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये इस्माइली की किताब है, किताब का नाम है कलाम में मौला, जिसके अंदर खुला खुला लिखा हुआ है। ठीक है, और ये तो खाली आप, मैंने जो आपको बात अभी की कलमे की, मैंने आपके साथ जो बात शेयर की वो की, मैंने आपके साथ नमाज की, नमाज की मैंने जी आपके साथ जो बात शेयर की, मैंने आपको कि कुरान को पढ़ने की वो भी गिनान से मैंने आपको बताया, मैंने आपके साथ जो बात शेयर की वो की जकात 2.5%। अच्छा, अभी जो मेन इस्माइली के ऊपर अगर हम आए कि जो डिफ्रेंसिएशंस आपको दिखते हैं इस्लाम में और इस्माइलिज्म के अंदर, वो ये है कि बंदा जब दुनिया से इंतकाल कर जाता है, जब मर जाता है, तो हमारा ईमान है कि कयामत के दिन अल्लाह ताला उसको उठाएगा, हशर के बेशक मैदान के अंदर उसके पास से हिसाब किताब लिया जाएगा, उसके बाद उसका फैसला होगा, या तो बंदा जन्नत में जाएगा या तो बंदा जहन्नम में जाएगा। ये मुसलमान का अकीदा है। अभी इस्माइली का अकीदा क्या है आप बेहतर जानते हैं। इस्माइली कहते हैं कि बंदा मर गया तो शरीर तो उसका मट्टी में मिल जाएगा, उसका जो रूह है वो असल मुबारक में वासिल हो जाता है, यानी कि इमाम के नूर के अंदर बंदे की रूह मिल जाती है, जिसको बोलते हैं असल मुबारक में वासिल होना। उसकी बिल्कुल दलील सही क्या है? तो इस्माइली जब कोई इंतकाल कर गया तो उसके पीछे जो रूहानी की मजलिस होती है और जो जियारत की क्रिया होती है, तो उसके अंदर बकायदा 3 दुआएं इमाम साहब के पास मुखी साहब करते हैं। पहली दुआ या मौला, जो बोलते हैं नऊज बिल्ला, या मौला तू मरहूम के कुल गुनाह माफ कर। दूसरी दुआ उनको तेरे रूहानी दीदार नसीब कर। और तीसरी जो दुआ है वो है उनको असल मुबारक में वासिल कर, यानी कि तेरे नूर के अंदर इसकी रूह को समा ले।
ठीक है। बिल्कुल ऐसा ही। अभी मैं आपको जो जी अभी मैं आपको जो बता रहा हूं, जो मैं आपको ज्ञान का रेफरेंस देने जा रहा हूं, वो इस्माइली अकीदे के ऊपर खुली खुली चोट है, आप ऐसा कह सकते हैं। और ऐसा बेहतरीन ज्ञान है वो, मुझे बड़ा पसंद है वो ज्ञान। और जमात खानों के अंदर मैं बहुत बार बोला करता था, हालांकि वो टाइम पे जो है मैंने कभी गौर नहीं किया उसके ऊपर, लेकिन जब मैं आज जब मैं स्टडी करता हूँ ज्ञानों के ऊपर, तो यहाँ पे आपको मिलेगा कयामत के दिन जो है क्या होने वाला है। जो पढ़ते हैं ना मालिक यौमिद्दीन, अल्लाह कयामत के दिन का मालिक है, तो कयामत के दिन क्या होने वाला है, ठीक है, ये चीज। उसके बाद जन्नत क्या है और उसके बाद जहन्नम क्या है, ये चीज के ऊपर भी हम इंशाअल्लाह गिनानों के जरिए समझने की कोशिश करेंगे। तो अभी मैं आपको जो कैमरे के ऊपर हाईलाइट कर रहा हूँ वो है गिनाने शरीफ 105 गिनान का। यहाँ पे इंडिया के अंदर ऐसे दो पार्ट आते हैं, पार्ट 1 पार्ट 2। ये जो है गिनाने शरीफ इस्माइलियों की किताब है, 105 गिनान है उसमें, और ये पार्ट 1 है ये, ठीक है। और मैं जो गिनान अभी हाईलाइट करने वाला हूं ना, वो जी गिनान तकरीबन इस्माइली को, खास करके इंडिया के अंदर, आई डोंट नो अबाउट यू नो पाकिस्तान एंड ऑल, बट इस इंडिया के अंदर ये जो गिनान है तकरीबन सबको याद होगा, या कम से कम पूरा याद नहीं तो भी जब जमात खाने में बोला जाता है तो तकरीबन लोग ये गिनान साथ में गुनगुनाते हैं। वो गिनान है पीर सदरदीन का, और गिनान का नाम है दुनिया सिर जीने शाह मोरे अन उपाया जी। देखिए यहाँ पे मैं आपको एक बात और क्लियर करना चाहता हूँ कि जो शाहवर है ना, शाहवर और साहेब जी जी, वो पीर सदरदीन ने यूज किया था अल्लाह के लिए। देखिए इस्माइलियों को यहाँ पे समझने की जरूरत है। बाद में दूसरे पीरों ने जो है इमाम के ऊपर डाल दिया और इमाम को ही नौज़ बिल्ला ये पूरा बना लिया, लेकिन हकीकत में जो है वो शाह जो वर्ड है वो यूज किया गया था अल्लाह के लिए, ठीक है। आप समझ रहे बात को, और मैं आपको वो प्रूव करके बताऊंगा किस तरीके से। अच्छा अमीन भाई, ये जो साहिब जी, ये जो खलील भी मेंशन जी कर रहा है, तो ये साहिब जी जो आप कह रहे हैं, ये किस चीज को इंटीग्रेट कर रहा है, यानी कि ये किसके लिए इस्तेमाल कर रहे हैं पीर सदरुद्दीन? जी साहेब जी एंड शाह, ये दो वर्ड जो है वो अल्लाह के लिए पीर सदरदीन ने दिया था। बाद में क्या हुआ, देखिए इसमें बहुत सारी उसकी हिस्ट्री, बाद के पीरों ने इमाम के ऊपर डाल दिया, और अच्छा पीर सदरदीन के नाम पे भी जो है कई चिट्ठी पीर सदरदीन के नाम पे फटी हुई है। हालांकि पीर सदरदीन के वो गिना नहीं है, लेकिन लास्ट में उनका नाम जोड़ दिया गया, वो एक अलग टॉपिक है, उसके ऊपर भी अच्छा कभी इंशाल्लाह हम ठीक डिस्कशन ठीक ठीक करेंगे। लेकिन अभी मैं अच्छा जो प्रूव करूंगा इंशाल्लाह वो है शाहवर, आपको याद रखना है वो अल्लाह के लिए है। मैं आपको प्रूव करके बताऊंगा किस तरीके से अल्लाह के लिए है। साहेब जी वर्ड अल्लाह के लिए पीर सदरदीन ने यूज किया था। एंड सेकेंड चीज, जो जीव है, जीव वो रूह के लिए नहीं है, लेकिन जीव का मतलब होता है शरीर यानी बंदा, ठीक ठीक है। तो वो जीव बंदा वो भी मैं इंशाल्लाह आपको प्रूव करूंगा, लेकिन ये जस्ट आपके नॉलेज के लिए मैं बता रहा हूं, ताकि आपको और जो ऑडियंस हमें सुन रही है उनको ये आइडिया क्लियर हो जाए कि भाई यहाँ पे हकीकत में बात क्या हुई थी। और जो अभी मैं बिल्कुल गिनान या जो है शुरू करूंगा, उससे पहले मैं एक गिनान की एक लाइन खाली बता देता हूँ। वो गिनान इस तरीके से कि साचा मने श्रेवो सिरजनहार, यानी कि सच्चे मन से जो हमारा पालनहार है, जो हमें बनाने वाला, सृजनहार का मतलब होता है बनाने वाला, जिसने ठीक हमें सृजन किया ना, बनाया, तो बनाया। सच्चे मन से उनकी इबादत करो, उनको मानो। ये गिनान की हाईलाइटेड में लाइन आपको बता रहा हूं, जो गुजराती के अंदर गिनान स्टार्ट होता है वो है साचा मने श्रेवो सृजनहार, ठीक है। और ये जो गिनान मैं आपको बता रहा था जी, दुनिया सिर जी ने शाह मोरे अन उपाया जी, देखिए यहाँ पे वर्ड यूज किया है वो है शाह। अब दुनिया सिर जी यानी कि दुनिया बना के उसके अंदर जो है अन यानी गल्ला पैदा किया। तो अब आप अनाज मुझे बताइए दुनिया किसने बनाई, अल्लाह सुभान ताला ने, बेशक ठीक है ना। ये तो पूरी पूरी दुनिया कहते, यहाँ तक हिंदू भी आपको यही कहेंगे कि भाई ईश्वर ने दुनिया बनाई, ठीक क्लियर ठीक हो है। गया। तो यहाँ पे जो है दुनिया तिर जी ने शाह मोरे अन्न उपाया जी, पवन पानी पैदा किया, पवन और पानी जिसने पैदा किया तो वो है अल्लाह की जात। बेशक बेशक
बहुत क्लियर है, ये तो क्लियर तौहीद है। जी। और आगे आप देखिए, आगे आप अगर यहाँ पे देखेंगे, ए जी दुनिया नो लोभ जीवड़ो करवाने लागो जी। देखिए रूह जो है वो तो मर मर जाती है ना भाई, रूह तो जब चले जाएंगे तो रूह को दुनिया का क्या मोह होगा, आप समझ रहे बात को। ए जी दुनिया नो लोभ जीवड़ो करवाने लागो जी, यानी कि दुनिया का जो दुनिया की लालच है वो बंदे को आ गई। इसका मतलब है जीव का मतलब है शरीर यानी बंदा। हाँ दुनिया ठीक, नो लोभ जीवड़ो करवाने लागो जी, दुनिया ने लोभे भर में भूलो जी, कि दुनिया के लोभ की वजह से वो आखरत को उसने भुला दिया। फिर यहाँ पे देखिए ये जो है अजाब की बात है, ए जी भूलो ते माथा नो भेजो काने निसरसे जी, तिल तिल का लेखा साहेब जी लेशे जी। समझे आप बात को, ये यानी कि छोटी छोटी चीजों का हिसाब लिया जाएगा। जी देखिए यहाँ, ए जी भूलो ते माथा नो भेजो काने निसरसे जी, तिल तिल नाले खा सा है बले शे जी रे भाई, तिल तिल नाले खा सा है बले शे जी। देखिए इस तरीके से जो गिनान है जमात खाने के अंदर पढ़ा जाता है, और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो साहेब वर्ड जो आया यानी तिल तिल का हिसाब जो है, अल्लाह कुरान के अंदर सूरह काहफ के अंदर फरमाता है, आयत का मफहूम है कि अगर जर्रा बराबर भी तुमने नेकी की होंगी तो उसका बदला भी तेरे रब के पास है, और अगर जर्रा बराबर भी तूने बदी गुनाह किया होगा तो उसकी सजा भी तेरे रब के पास है। यानी तिल तिल का लेखा, तिल जितनी भी बात जो होंगी, जर्रा बराबर भी जो बात होंगी, तो अल्लाह वो चीज का हिसाब लेगा। और यहाँ पे जो है जी भूलो ते माथानो भेजो काने निसर से जी, जब कयामत के दिन अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए, आमीन बोलिए, कि अल्लाह जो है हम सबको बचाए, जब कयामत के दिन बंदे को आग में डाला जाएगा तो उसका जो दिमाग है, माथानो भेजो यानी उसका माइंड, उसका दिमाग, वो कान में से पिघल के बाहर आ जाएगा। बकायदा ये हदीस है, अस्तगफुरुल्लाह, बिल्कुल बिल्कुल बंदे का जो दिमाग है वो कान में से पिघल के बाहर आ जाएगा, ये हदीस है। और यहाँ पे पीर सदरदीन जो है वो वही बात पेश कर रहे हैं कि भाई जो कोई ये बंदा आखिरत को भूल जाएगा तो उसको जो अजाब मिलेगा, तो उसका जो भेजा है यानी उसका जो दिमाग है वो कान में से पिघल के बाहर आ जाएगा। ये कितनी बड़ी बात है। और ये आज इस्माइली देखिए क्या भरम किस किस दुनिया के अंदर खोए हुए हैं, कि बेचारे समझ रहे हैं कि ये दुनिया ही सब कुछ है, मरने के बाद कुछ नहीं है। तो ये इमाम पीर बचा देगा, सदरदीन, इमाम ठीक असल में अब वासिल हो देखिए आप जाएंगे। यहाँ पे आपने आपने देखा पीर सदरदीन के कोई गिनान के अंदर आपने देखा इमाम का कोई उन्होंने जिक्र किया हो, वो अल्लाह की बात करते हैं साहेब जी। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये मिशनरीज है, और प्रॉब्लम बाद में आने वाले जो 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 पीर जिसको पीर का दर्जा दिया है उन लोगों ने क्या किया बिचारों को, इस्माइलियों को, साहेब जी शाह ये पूरे इमाम के ऊपर डाल दिया। इस बिल्कुल वजह से बेचारे इस्माइली कंफ्यूज है, लेकिन जब ये पूरा गिनान के ऊपर गौर करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह की जात से उम्मीद है कि वो इस चीज को समझ पाएंगे। अच्छा आगे देखिए वहां कयामत के दिन के, कयामत के दिन का जो नजारा है ये देखिए पीर गिनान के अंदर फरमा रहे हैं यहाँ पे, इंजी सोहो सोहो करणीये तिया सूरज तपशे जी, माँ इन कहवे पुत्र मेरा जी। देखिए उसका मायना ये होता है कि कयामत के दिन जो है सूरज वो अपनी पूरे पूरे पूरी रोशनी के अंदर होगा, और उसके लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, उसका मफहूम है कि कयामत के दिन सूरज जो है वो 1 माइल के फासले पे होगा।
नेजेबान ठीक होगा, है। और बिल्कुल, सब नेजा लोग, लगाओ तो कांटा जी चुभ। जी और सब लोग अपने अपने पसीने में तैर रहे होंगे, जिसके जितने गुना। अस्तगफिरुल्लाह, तो बिल्कुल ये बात। यही बात पीर सदरुद्दीन ने फरमाई जी, सोहो सोहो करणीये तिया सूरज तपशे जी, माई न कहवे पुत्र मेरा। अल्लाह कुरान के अंदर माई नहीं फरमा रहा है कल बोलेगी कया, कि माँ बाप नहीं पहचानेंगे हाँ ये अपनी बेटा औलाद मेरा को, बिल्कुल। है, बेशक। अल्लाह कुरान के अंदर फरमा रहा है, आयत का मफहूम है, जिसके अंदर अल्लाह फरमा रहा है, कल कयामत के दिन एक नेकी भी तुमको कोई देने वाला नहीं है, ना साहेब थी वह बनी, जो जो सुरा है ये, कि ना तुम्हें तुम्हारी बीबी से कुछ मिलेगा, ना तुम्हारी माँ से, ना बाप से, ना बेटा से, ना बेटी से, ना बच्चों से, किसी से एक नेकी नहीं देंगे। यहाँ तक कि अल्लाह आयात के अंदर फरमा रहा, मफहूम के अंदर खुलासे अंदर मैं आपको बता रहा हूँ, कि लोग जो है अपने रिश्तेदारों से दूर भागेंगे कि कहीं मेरे पास से नेकी ना मांग ले, क्योंकि सबका मामला होगा मन नफसी मेरा क्या होगा। और बंदा तेरा जो है यहाँ तक तैयार हो जाएगा, वो कहेगा या अल्लाह मेरे पूरे घर वालों को तू चाहे तो जहन्नम में डाल दे, लेकिन मुझे बचा ले। ये आलम होगा वहां पे। अस्तगफिरुल्लाह, और जहन्नम की आग उतनी खतरनाक है, जहन्नम की आग उतनी खतरनाक है, जहन्नम की आग उतनी खतरनाक है कि बंदा सब कुछ उसके लिए कुर्बान करने को तैयार हो जाएगा, लेकिन अल्लाह बोलेगा खल्ला वहां पे कुछ काम में नहीं आएगा। जो यहाँ पे गौर करेगा, जर्रा बराबर भी ईमान होगा, और ईमान जो है वो खाली ला इलाहा इल्लल्लाह का कहना नहीं है, ला इलाहा इल्लल्लाह पे चलना है, ला बेशक इलाहा इल्लल्लाह को दिल में उतारना है। उसका मतलब ही यही होता है कि अल्लाह के अलावा दूसरा कोई भी इबादत के पात्र नहीं है, इबादत के लाइक लायक नहीं, नहीं है, ओनली बेशक अल्लाह है। और वो, बेशक और शॉर्ट में मैं आपको बताऊं तो करने धरने वाली जात सिर्फ अल्लाह की है और किसी से कुछ नहीं होता। और एक बात मेरे इस्माइली ये भी जहन में उतार ले कि मेरे भाई मेरी बहने, देखिए अल्लाह को किसी की जरूरत नहीं है। आप खुद अपनी दुआ के अंदर छठे पाठ के अंदर पढ़ते हैं, उसका मफहूम यह है कि अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह हुस्मद, अल्लाह जो है वो बेनियाज है, उसको किसी की जरूरत नहीं है। उसको दुनिया के जी, अंदर इमाम की क्या जरूरत है, उसको दुनिया चलाने के लिए नबी की भी नऊजुबिल्लाह जरूरत नहीं है। वो तो अपने मैसेज भेजने के लिए उन्होंने नबी भेजे हमारे अंदर से, ताकि हम अल्लाह की तौहीद जो है वो समझ पाए। बाकी अल्लाह को ना नबी की जरूरत है, ना हमारी जरूरत है, ना इमामों की जरूरत है, अल्लाह को किसी की जरूरत नहीं है। तो अभी बेशक आप सोचे कि जब ये आपका अकीदा है, तो ये आपके बाप दादा की जो दावत की गई थी, आपके बाप दादा जो है वो जलाराम बापा को छोड़ के या दूसरे 33 करोड़ देवी देवताओं को छोड़ के इसलिए एक इमाम के पास तो नहीं आए थे, वो तो एक अल्लाह के लिए अपने आप को चेंज किए थे। लेकिन आज फिर से हमारा मामला वही बन गया कि हम फिर से पुजारी बन गए हैं, तो हमें भी चाहिए कि हम भी एक अल्लाह की इबादत करें। बहुत प्यारा प्यारा पैगाम, और काश के उतर जाए हम सबके इस्माइलियों के दिलों में ये बात, प्रूफ के साथ हमारे भाई अली ने साबित किया। लेकिन जिनके दिलों पर मोहर लग गई है वो तो आखिर में ऊटपटांग बातें करेंगे ही। कहते हैं कि आपके हाथ कुछ ना आवेगा, दीन की बात आप लोग क्या समझोगे, इस तरह का ये ज्ञान। अब ये ज्ञान में से भी कुछ चेरी पिकिंग कर रहे हैं, यानी कि पहले तो कुरान में से दीन अपनी पसंद की आयतें निकालते हुए। की बात कहीं न जावे, लाख करो तो हाथ न आवे। अरे भाई, जब दीन की बात आप करोगे नहीं तो पता कैसे चलेगा कि दीन क्या बेशक है, समझे। अब देखिए, ज्ञान जो है वो अपने आप ही अपनी मुखालिफत कर रहा है ये, कि भाई दीन की बात कही ना जावे। तो यहाँ पे अगर आप ये ट्रांसलेशन उसका कर रहे हैं कि दीन की बात किसी को नहीं कहना चाहिए, तो फिर आप भी अपनी वाइज मत करो ना जमात खानों के अंदर। आप क्यों करते हो, आप क्यों इस्माइलियों को बेवकूफ बनाते हो? अब यहाँ ऐसा थोड़ी है, दीन की बात दूसरों को मत करो,
दिन की बात अगर नहीं कहनी है तो किसी को मत किया करो ना। तो ये जो है जैसे मैंने आपको बताया, और अच्छा एक चीज मैं और आपको बता दूं कि जो गिनान अभी इस्माइली पढ़ रहे हैं उसमें तकरीबन मैं कहूंगा कि 50% गिनान आज तरीका बोर्ड के पास है, जो जमात खानों के अंदर नहीं पढ़े जाते हैं, जो तौहीद पे है, जो नमाजों के ऊपर है, जो हज के लिए है, जो रोजे के लिए है, इस तरीके के जो गिनान है वो तरीका बोर्ड के पास है। तो मैं चाहूंगा इस्माइली जो है वो डिमांड करे अपने तरीका बोर्ड को कि भाई हमें हमारे पीर सदर दीन के जो गिनान थे वो चाहिए, और पीर सदर दीन का जो दिन था वो दिन पे हमें चलना है, वरना आप जो है आपका कुछ बनने वाला नहीं है, आपका क्या किसी का भी। अगर हम जो है इस्लाम के ऊपर नहीं चलेंगे, पीर सदर दीन ने हमारे बाप दादा की दावत इस्लाम के ऊपर की थी, कुरान पढ़ने की दावत दी थी, अल्लाह का जिक्र करने की, 5 वक्त की नमाज पढ़ने की, अगर वो काम नहीं करेंगे तो फिर जो है बहुत ही परेशानी में मुब्तला होंगे। और कल कयामत के दिन जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस का मफहूम है कि बंदा पहले रोएगा, उसके आंसू खत्म हो जाएंगे, फिर खून के आंसू निकलेंगे, पिप के आंसू निकलेंगे, और यहां अल्लाह तक का आया है कि बंदे के आंसुओं के ऊपर आप कश्ती चला सकते हो, इतना रोएगा वो, लेकिन कुछ काम में नहीं आएगा। यहाँ पे दो आंसू गिरा के अल्लाह से तौबा कर लो, अल्लाह को बोलो या अल्लाह मुझे अब तक इल्म नहीं था, मुझे नहीं पता था, लेकिन अब जो है इंशाअल्लाह मैं सिर्फ तेरी ही इबादत करूंगा, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, और मैं तुझी से ही मदद मांगूंगा। तो इंशाअल्लाह अभी तक जो भी किया अल्लाह का कुरान के अंदर वादा है कि वो माफ कर देंगे, और आपका खाता जो है इंशाल्लाह अभी से शुरू होगा। लेकिन अभी भी आप नहीं सुनोगे, आप नहीं समझोगे, तो उसके लिए अल्लाह ने कुरान के अंदर सूरह यासीन के अंदर कह दिया है, सद्द व मिन खल्फिहिम सद्दन, कि उसके आगे भी हमने दीवार खड़ी कर दी, उसके पीछे भी हमने दीवार खड़ी कर दी, अब वो नहीं देखेंगे, अभी वो नहीं पलटेंगे, अभी वो नहीं करेंगे, हमने उसके गर्दनों में तोक डाल दिया है। तो अगर जो है अल्लाह आपकी हिफाजत करे, अल्लाह आपको हिदायत अता फरमाए, हम सबको हिदायत अता फरमाए, लेकिन ये आमीन। बात के ऊपर आप गौर जरूर करें। अच्छा मैं आपको बताना चाहूंगा कि भाई जन्नत क्या है। अभी हम बोलते हैं ना जन्नत में ये है, जन्नत में वो है, तो जन्नत क्या है, तो जन्नत के बारे में भी यही गिनान के अंदर पीर सदर दीन ने खुला खुला फरमा दिया है। जन्नत में थोड़ा उसका तस्किरा करता हूँ इंशाल्लाह। यहाँ पे देखिये, यहाँ पे अगर आप देखेंगे लास्ट वाली लाइन, ए जी जुमलो जी पूछे अपना जीव ना पीर ने अमरापुरी ना घर छे केवा जी, यानी अमरापुरी का मतलब है जन्नत, यानी जन्नत कैसी है। तो देखिए जन्नत बता रहे जी, सोना नी ईटड़ियू ने रूपा ना स्तंभ, यानी कि सोने की ईट और चांदी के पिल्लर से बनी हुई साव कस्तूरी केरा गारा, और उसके लिए जो मट्टी यूज की गई होगी उसके अंदर भी कोई भी बदबू नहीं होगी, साव कस्तूरी केरा गारा, एवा एवा माहौल आपने साहेबे उपाया, करनी कमावो तो एक घर पामो जी। अगर तुम अच्छे काम करोगे, सबसे अच्छा काम है एक अल्लाह की इबादत करना, एक अल्लाह से मदद मांगना, 5 वक्त की नमाज पढ़ना। देखिए यहाँ पे सच्चे अच्छे काम बोले तो इसमें क्या, हम इंसानियत लाएंगे, हम लोगों की हेल्प करेंगे, हम ये करेंगे, भाई सबसे अच्छा काम अगर दुनिया के अंदर है तो वो है तौहीद, वो है एक अल्लाह की इबादत करना। क्यों, मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ कि भाई कोई बंदा आपको जॉब पे रखता है, ठीक है, और आपको बोलेगा भाई मैं आपको 50,000 तनख्वाह दूंगा, आपको ये काम करना है, तो आप क्या कहेंगे, मैं ये नहीं लेकिन इससे अच्छे अच्छे दूसरे ये काम करूंगा, मैं वो काम करूंगा, मैं ये करूंगा, तो वो आपको कंटिन्यू करेगा या लात मार के निकालेगा। बेशक लात मार देगा, जिस चीज के लिए भेजा गया है दुनिया में वही काम जी, करेगा ना। बिल्कुल तो अल्लाह कुरान के अंदर फरमा रहा है, आयत का मफहूम है, हमने इंसान और जिन्नात को पैदा नहीं किया सिवा कि वो हमारी इबादत करे, आदत करे। बिल्कुल हमने इंसान और जिन्नात को पैदा नहीं किया सिवा कि वो हमारी इबादत करे। यहाँ पे अल्लाह कह रहा है उनकी इबादत करने के लिए, और उसके बेशक अगेंस्ट में इमाम साहब फरमान के अंदर फरमाते हैं, वो फरमान के अंदर उसका मफहूम है जिसके अंदर इमाम साहब फरमा रहे हैं, जिसके अंदर इमाम बोल रहे हैं कि अगर तुम्हारे पास दुआ पढ़ने का वक्त नहीं है, टाइम नहीं है, तो अपने हाथ में तस्बीह रखो,
और तस्बीह रख के जो है या अल्लाह या अली या मोहम्मद या तो फिर इमामों के नाम लो, ये इमाम साहब फरमा रहे। और अल्लाह कुरान में फरमा रहा है, पीर गिनान में फरमा रहा है कि भाई आपको सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही की इबादत करनी है, अल्लाह ही का जाप यानी कि अल्लाह ही का जिक्र करना है। लेकिन पीर साहब देखिए बोल रहे वो, लेकिन इमाम साहब जो है वो कुछ और फरमान के अंदर फरमा रहे हैं। तो इस्माइलियों को यहाँ पे गौर करने की खास जरूरत है। बेशक। अच्छा, ये कहते हैं कि आप चेरी पिकिंग करते हैं। वैसे चेरी, ये सब तमाम जितने भी सवाल हमारे पास आ रहे हैं, इंशाल्लाह इस प्रोग्राम के एंड पे, जो इसका ये फर्स्ट हाफ है अभी एंड हो जाएगा, उसके बाद सेकंड हाफ में हम आपके क्वेश्चंस भी लेंगे, उनको एड्रेस भी करेंगे इंशाल्लाह। अमीन भाई जो है वो इस पूरे प्रोग्राम को कन्वे करें, तो इंशाल्लाह वो आखिर में आपके सवाल के जवाब भी देंगे। खालिद अंदानी कहते हैं कि चेरी पिकिंग करते हैं, जवाब आपको दे दिया जाएगा इंशाल्लाह। लेकिन एक बात बड़ी मुझे हैरत अंगेज कर रही है कि पीर सदरुद्दीन जो है वो प्योर जैसे कुरान को ही ट्रांसलेट करके अपने लफ्जों में बयान फरमा रहे, जैसा कि सुल्तान मोहम्मद शाह ने लिखा है अपने फरमान में कि आपको पीर सदरुद्दीन के गिनानों को याद करना है, इसमें आपके लिए कुरान को आसान कर दिया गया है, इन्हें अपने बच्चों को याद करवाइए और इनके मुताबिक चलिए। अब सुल्तान मोहम्मद शाह भी ये कहते हैं कि आप जो है वो गिनान को पीर सदरुद्दीन को फॉलो करो, उसने बड़ी मेहनत की है आपके लिए, गिनान लिखे, कुरान का पूरा मगज उसमें डाल दिया। लेकिन फिर बाद में ये लोग क्या कहते हैं, ये पीर सदरुद्दीन को भी उन्होंने छोड़ दिया, इन्होंने कुछ और चीजें ले आए। तमाम तालीमात आपके सामने अली भाई आपको आपकी किताबों से बयान फरमा रहे हैं कि आपका अकीदा क्या होना चाहिए, लेकिन आपने तो अपने ही मजहब का भी चेहरा बिगाड़ दिया। यानी इस्लाम तो आपने बिगाड़ा ही बिगाड़ा, लेकिन आपने इस्माइली मजहब का भी बेड़ा गर्क कर दिया, जो मेरे अल्फाज हैं और जो मुझे अब तक समझ आ गई है अली भाई की तमाम बातों से, क्योंकि बेबुनियाद नहीं है, आपकी ही किताबें हैं। जी अली भाई, अच्छा, और आपने जो ये बताया ना, तो वहां पे जो है सुल्तान मोहम्मद शाह को काफी मशक्कत उठानी पड़ी थी कि लोगों को पीर सदरुद्दीन की तालीमात से फिराने में, ठीक है। और फिर बकायदा दोबारा, उनका फरमान है जी, अच्छा पहले हाँ पहले उनका काम को ये, फॉलो करो हाँ और बाद में हाँ जाके फिर जाओ, ये क्या हुआ? क्योंकि नहीं, उन्होंने किस तरीके से बताया मैं आपको बताता हूँ। उनका फरमान है, मैं उसका आपको खुलासा बता रहा हूँ। उन्होंने बताया कि पीर सदरुद्दीन ने तुमको जो गिनान बताए हैं वो कुरान के तफसीर में से है, वो भी सही है, लेकिन जो भी इमाम आता है वो इमाम के फरमान भी तुमको मानने ही है, यानी कि तुमको इमाम जो भी बोलते वो भी करना है, आप समझे। तो इस तरीके से जो है बकायदा सुल्तान मोहम्मद शाह ने जो है उनको ऐसे ऐसे फरमान करने पड़े थे। अच्छा, उनके फरमान भी जो है आपस में टकराते हैं। एक जगह पे उन्होंने बोला कि बिल्कुल पीर सदरुद्दीन जो 500 साल के पहले आए थे, तो बराबर। 500 साल के पहले जो उन्होंने बताया वो सही है, लेकिन आपको जो है इमाम की बात माननी है। एक फरमान में बोल रहे 700 साल, यानी वो खुद क्लियर नहीं है कि पीर सदरुद्दीन 500 साल पहले आए या 700 साल पहले आए। तो यहाँ पे इस्माइल को ये समझना है कि, और ये जो मैंने आपको शुरुआत में जो किताब बताई थी, वो किताब जो है वो पीरों की हिस्ट्री है। तो वो किताब के अंदर भी लिखा है कि पीर सदरुद्दीन कब आए थे, वो क्लियर नहीं है। लेकिन भाई सुल्तान मोहम्मद शाह को इस्माइली जो है वो समझते हैं अकले कुल, तो भाई उनको तो पता रहना चाहिए ना कि 500 है कि 700 है, बिल्कुल आप समझ रहे बात को। देखिए समझ के काश कि इनको भी समझ आ जाए। धी कहते ना, ये उसे मैंने आपको जो बताया ना, वो फरमान मैं स्क्रीन के ऊपर ला रहा हूं, मैंने जो आपको बताया था, देखिए जी ये है वो फरमान है, पीर सदरदीन 500 वर्ष पहला गिनान फरमावी गया ते घना सारा छे, आजे हमें फरमान फरमावीए ते कबूल नहीं करो, अने पीर सदरदीन ने जे फरमायु छे ते पकड़ी राखो तो शू फायदो, अमे आजे फरमान करिए छे ते प्रमाणे चालो तो फायदो थाय। यानी कि यहाँ पे जो है इमाम साहब ये बता रहे हैं कि पीर सदरदीन जो है उन्होंने जो 500 साल पहले जो आपको गिनान बताए हैं उसके ऊपर आप मत चलो, अगर आप मेरे फरमान पे चलो, अगर आप अरे मेरे फरमान पे नहीं चलोगे तो आपको कुछ भी बेनिफिट नहीं मिलेगा। ये देखिए यानी
जो अल्लाह सुबहान ताला ने कुरान में एक चैलेंज दिया था ना कि कोई अगर कुरान जैसी किताब ले आए तो उसमें जो है वो इख्तलाफ पाएगा, अगर कुरान जैसे अमल तो ला नहीं सकता और अगर बना के ले भी आए तो उसमें इख्तलाफ होगा। अभी आपके सबके सामने मैंने एक फरमान पढ़ा जिसमें साफ सुल्तान मोहम्मद शाह कहते हैं कि पीर सदरुद्दीन की ही तालीमात को पढ़ो, अपने बच्चों को सिखाओ, बल्कि वो तो असल कुरान है, असल मगज है। और अभी जो अली भाई दिखा रहे हैं वो क्लियर कॉन्ट्रडिक्शन है। मतलब ये अपनी ही बातों में तजाद, अपनी ही बातों में कॉन्ट्रडिक्ट करने लग गए हैं इनके अकले कुल। और अगर आप किताब में इमाम मुबीन पढ़ेंगे, जो पार्ट वन पार्ट टू दो पार्ट के अंदर है, तो उसके अंदर जी आपको ये फरमान मिल जाएंगे। और ऐसे एक नहीं है, दो फरमान तो मैंने मैंने पढ़े हैं, हो सकता है उससे ज्यादा भी हो, मेरी नजर ना गई हो। देखिए, मुझे जो है ना अल्लाह के फजल से बचपन से ही, मैं आपको बताना चाहूंगा, बचपन से ही मुझे गिनान और फरमान का बड़ा शौक है। ठीक है, और मैंने मेरी मेरी एज जो है ना, जब 6 साल की थी तब मैंने पहली बार दुआ पढ़ाया था और पहली बार फरमान बा जबान में बोला था वही दिन को जमात खाने के अंदर। ठीक ठीक है, तो तब से लेकर मुझे बड़ा अल्लाह के फजल से मतलब वो शौक रहा है मेरे पास। आपको अल्लाह के फजल से जो है अली शाह, हसन अली शाह, सुल्तान मोहम्मद शाह और ये इमाम के भी फरमान आपको लेटेस्ट 2016 तक के मेरे पास अवेलेबल है। तो मेरे पास आपको वो बुक्स मिल जाएंगी। अगर आप यहाँ पे नजर करें तो देखिए, मैं ये जो है ना, जो आज तकरीबन मैं समझता हूँ कि बहुत सारे इसमें स्कॉलर्स के पास भी नहीं रहेंगे। देखिए, ये जो पुरानी हिस्ट्री है जिसके ऊपर अभी मैं स्टडी कर रहा हूँ, देखिए ये अगर आप हिस्ट्री देखेंगे तो आप ये हिस्ट्री देखिए कुरान से भी बड़ी है। ये इस्माइली की हिस्ट्री है जिसके अंदर पूरी चीजें लिखी गई है, खास करके आलमोत के बारे में ये सारी चीजें। मैं खाली आपको हाईलाइट कर रहा हूँ, तो ये मैं जी जी आपके दिखा साथ जो बात कर रहा हूँ ना, वो कोई तुक्के नहीं है या कोई स्टोरी नहीं है। ठीक है, या मैं आपको कुछ जो है ना ये बोल के मैं कोई मेरा वो करना नहीं चाह रहा हूँ, लेकिन मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि भाई मैं आपको जो बात कर रहा हूँ, तो मैं ये स्टडी कर रहा हूँ इस्माइलिज्म के ऊपर, और मैंने ये देखा है कि इस्माइलिज्म जो है, मेरे बाप दादा की जो दावत की गई थी, वो दावत जो है वो इस्माइली बनाने के लिए नहीं की थी। मेरे बाप दादा की दावत इस्लाम के लिए हुई थी। मेरे बाप दादा की दावत एक अल्लाह की इबादत के लिए हुई थी। मेरे बाप दादा की दावत 5 वक्त की नमाज और 2.5% जकात के लिए हुई थी। बाद में हसन अली शाह ने इंडिया में आकर, देखिए मैं आपको एक बार फिर से रिमाइंड करा दूं कि पीर सदरुद्दीन आए 800 या 850 साल आप ले लीजिए, ठीक है, और हसन अली शाह जो आए यहाँ पे तकरीबन आप 250 साल ले लीजिए, ठीक है, 200 से 250 साल, यानी कि जो बीच का जो गैप है, यानी नियर अबाउट मोर देन 500 ईयर्स, तो 500 ईयर्स तक यहाँ पे कोई इमाम आया नहीं है। जो नहीं आया पीर बिल्कुल। सदरुद्दीन जो दिन दे के गए थे, ठीक है, वो दिन के ऊपर मेरे बाप दादा चल रहे थे। बाद में हसन अली शाह ने आकर बोला कि भाई नहीं, ये हमको दशोन दो, 12.5% हमको ये करो, और धीरे धीरे बेचारे हमारे बाप दादा पढ़े लिखे नहीं थे, मान लिया उन्होंने या जो भी उनकी मजबूरी थी। लेकिन आज का जो इस्माइली है वो बेवकूफ नहीं है, वो अनपढ़ नहीं है, वो आपकी बातों में आने वाला नहीं है, उसको प्रूफ चाहिए, एंड यू हैव टू प्रूफ। अगर आप प्रूफ नहीं कर सकते हैं तो फिर मैं मेरे पूरे यंगस्टर्स को और मेरे पूरे इस्माइलियस को मैं जो है आपके जरिए से मैं दावत देना चाहूंगा कि भाई देखो, आपकी और मेरी और पूरी दुनिया की जो कामयाबी है वो है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पे। और अगर आप कहेंगे हम ये कलमा पढ़ते हैं, लेकिन मैं भी कहता हूँ आप पढ़ते हैं लेकिन दिल से वो कलमे पे चल नहीं रहे हैं, तो आज से आप नियत करें कि मैं आज से या नहीं अभी से इंशाल्लाह दिल से इस कलमे के ऊपर चलूंगा, इस कलमे के ऊपर ही मेरा खात्मा होगा, तो कसम अल्लाह की, अल्लाह का वादा है, इंशाल्लाह अल्लाह की जात से उम्मीद है कि जो जन्नत के बारे में जो पीर सदरुद्दीन ने आपको बताया और हमको बताया कि वहां सोने की ईंट और रुपए, ये तो ये जो है ना ये आपको बताया, लेकिन जन्नत तो ऐसी चीज है कि मजे करने की। आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस देखिए, आप सूरह रहमान देखिए जिसके अंदर अल्लाह जन्नत का तस्किरा कर रहा है, तो आप कुरान को पढ़िए जिसके अंदर, और ये जन्नत कोई जो है सिंबोलिक चीज नहीं है, वो फिजिकल चीज है। और ये जो गिनान मैंने आपके सामने पेश किए उसमें से कोई भी सिंबोलिक बातें नहीं है, ये सारी चीजें जो है क्लियर वो है। हकीकत हकीकतन क्लियर है। इसी तरीके से सूरज होगा, इसी तरीके से तिल तिल का लेखा लिया जाएगा,
इसी तरीके से या तो जन्नत में जाना पड़ेगा या जहन्नम में जाना पड़ेगा। अच्छा, दूसरा मैं आपको बताऊं, ये ज्ञान में यहाँ पे जो है मैं आपको हाईलाइट करना चाहूंगा, और ये मेजोरिटी पूरे इस्माइलीज जो है ये ज्ञान को बकायदा जानते हैं। मैं ये ज्ञान आप पढ़ता हूँ थोड़ी देर, अपने पास टाइम है ना, एक 5-7 मिनट? बिल्कुल बिल्कुल, आप तो आज माशाल्लाह बहुत जबरदस्त प्रोग्राम, मैं कहती हूँ कि ऐसी नॉलेज कभी किसी इस्माइली मिशनरी ने भी इस्माइलियों को नहीं दी होगी, जो जिससे आज हम सबको जो है वो हम भी मुस्तफीद हो रहे हैं, और इस्माइलियों की भी अल्लाह पाक दिल दिमाग सब खोल दे। और मैं तो चाहूंगी कि ये प्रोग्राम चलता रहे, क्योंकि ये ऑन रिकॉर्ड गिनान के हवाले से बेहतरीन प्रोग्राम आज तक मेरे ख्याल से कहीं पे भी आपको इंटरनेट पे कहीं नहीं मिलेगा। बाकी भी हमारे साथी लोग बहुत मैसेजेस कर रहे हैं मुझे, और ऐसे ऐसे मैसेजेस आ रहे हैं, मैं अभी अली भाई को डिस्टर्ब नहीं करूंगी, वो पढ़ के अली भाई आप प्रोग्राम कंटिन्यू करें, इंशाल्लाह वो सारे मैसेजेस मैं अभी शो करूंगी। आप मुकम्मल कीजिए आज की इंफॉर्मेशन हमारे लिए, जजाकल्ला। जजाकअल्लाह खैरन। देखिए इंशाल्लाह जैसा आपने बोला है तो इंशाल्लाह फिर कभी भी गिनानों के ऊपर हम, क्योंकि ये गिनान जो है ना वो मैं कहूंगा कि एक समंदर है जिसके अंदर से अगर इस्माइली अगर गौर करेंगे ना तो उसके अंदर से उनको हीरे मोती जवाहरात सब मिलेंगे। लेकिन आपको स्टडी तो करना पड़ेगा, ठीक है, बिल्कुल आपको स्टडी करना पड़ेगा। आपको जो है ना खाली कही सुनाई सुनी सुनाई बातों पे या मेरे बाप दादा करते थे, मेरे फादर ये करते थे, मैं भी यही करूंगा, ये नहीं चलेगा। ठीक है, ये करना था तो फिर हम जो है जो मतलब जो 33 करोड़ को मानते थे तो वही करना था, फिर ये नया करने की क्या जरूरत थी। तो वैसा नहीं है भाई, अल्लाह का जो दीन है वो है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो ला इलाहा इल्लल्लाह पे चलना पड़ेगा। तो मैं आपको जो गिनान की बात कर रहा था वो गिनान जी है, वो है तिल भार तुलना खन्ने की धार चलना। देखिए यहाँ पे भी फिर बता रहे गिनान के अंदर तिल भार तुलना, यानी कि तिल तिल का हिसाब जो है वो आपके पास से लिया जाएगा। फिर आगे बताया खन्ने की धार चलना, आप जानते हैं खन्ने की धार क्या होता है? अंदाजा लगा सकती हूँ, जी बताए। छुरी की धार। हाँ, खन्ने की धार जो है वो छुरी से भी तेज है और बाल से बारीक है, अच्छा ठीक, सही, उलसरात। जो पुल सिरात का रास्ता है। तो ये चीजें इस्माइली के गिनान के अंदर है, मैं आपको ये कहना चाहता हूं, लेकिन हमने कभी उसके ऊपर गौर नहीं किया। और मैं आपको जो है बता रहा हूं, ये है गिनान की बुक, वही सेम गिनान जो है गिनान शरीफ 105 गिनान भाग पहला, उसके अंदर गिनान नंबर 37 सेम पीर सदरदीन का गिनान है जी, तिल भार तुलना खन्ने की धार चलना, या शाह तिल तिल का लेखा दियड़ा मेरे जीव को। देखे यहाँ पे जीव को, रूह को नहीं है, जिसम ठीक है, को आपको जिस्म के साथ ये तिल तिल का लेखा अल्लाह को देना पड़ेगा, अल्लाह को जी देना पड़ेगा। तो मैं क्या करूं जीव अपना, ठीक है। यहाँ पे देखिए खन्ने की धार के बारे में मैं थोड़ा हाईलाइट कर दूं, वो पुल सिरात का रास्ता है। पुल सिरात के बेशक रास्ते के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 1500 साल का वो रास्ता होगा। जी मेरे प्यारो, गौर से सुन लो, 1500 साल का, और वो रास्ता ऐसा होगा कि हमारे बाल से बारीक होगा, तलवार से तेज होगा, और नीचे जहन्नम होगी, और वो रास्ते से हर एक को गुजरना है, कोई भी बाकी नहीं रहेगा। नबियों को भी गुजरना है, इमामों को भी गुजरना है, अल्लाह के वलियों को भी गुजरना है, और मुझे और आपको भी गुजरना है। तो बेशक बेशक सबको ये रास्ते से गुजरना है, और वहां से जो है लोग कट कट के जहन्नम में गिरेंगे। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, आमीन बोलिए, अल्लाह हमारी बेशक आमीन। हिफाजत फरमाए। अगर अल्लाह ने हिफाजत नहीं फरमाई तो ये रास्ते से पार होना पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। तो ये रास्ते के बारे में पीर सदरदीन फरमा रहे हैं, खन्ने की धार चलना, चल के जाना है खन्ने की धार पे।
लेकिन आप अली समझ रहे अली हैं भाई, बात? मैं एक बात पे आपको थोड़ा इंटरप्ट करूंगी। हमें तो ये बताया जाता था कि जो सच्चा मोमिन होगा वो इमाम के अंदर जब हुलूल कर जाएगा, जब उसके अंदर समा जाएगा, वासिल हो जाएगा, तो वो इमाम जो है वो खुद पुल सरात पर लेट जाएंगे और जो मोमिन होगा वो उनके ऊपर से गुजर के आराम से चला जाएगा। इस्माइली को तो ये सिखाया जाता है, लेकिन पीर सदरुद्दीन ने तो काट काट के गिरने की बात कर दी है। बहुत कॉन्ट्रडिक्शन है ये। अच्छा, मैंने तो ये फरमान सुना था, अगर कि कोई और भी इसमें ऐड करना चाहे। अली भाई, ये जो इमाम का पुल सरात बन जाना, ये जी कोई फरमान है इस तरह का कोई? देखिए, ये इमाम के सुल्तान मोहम्मद शाह के बहुत सारे फरमान हैं, ठीक अच्छा है। अच्छा ठीक और ऐसे ऐसे बस। फरमान है कि अगर आप सुल्तान मोहम्मद शाह के फरमान के ऊपर अगर आप बात करें, तो एक फरमान का अगर आपको उनकी मुखालिफत करनी है, उसके अगेंस्ट बोलना है, तो आपको कुछ बोलने की जरूरत नहीं है, उनका एक दूसरा फरमान उठा लो। जैसे अभी पीर सदरदीन के बारे में आपने जो बताया, आप पीर सदरदीन का आप गिनान सुनो, जो कुरान का मगज है, जिसके अंदर से पीर सदरदीन ने आपको जो है पूरा बताया है। दूसरी जगह पे मैंने आपको जो फरमान बताया किताब इमाम मुबीन का, वो किताब इमाम मुबीन के अंदर फरमा रहे कि पीर सदरदीन 500 साल पहले आए थे। अब मैं जो फरमान कर रहा हूँ वो आप समझो, सदरदीन के गिनान को छोड़ दो, ठीक है। तो ये सुल्तान मोहम्मद शाह जो है उन्होंने बहुत सारी चीजें कही है, लेकिन यहाँ पे सवाल ये है कि भाई कहना सुनना वो मकसद नहीं है, असल क्या होने वाला है। अब मैं कह दूं नौजुबिल्ला कि भाई तुम मेरे को जो है 12.5% दे दो, मेरी तुम नौजुबिल्ला तुम परस्तित करना शुरू कर दो और मैं पुल सिरात पे लेट जाऊंगा, तो मेरे कहने से क्या होगा भाई? दलील क्या है? क्या कुरान के अंदर है? भाई दलील चाहिए ना हर चीज की। अब देखिए, बगैर दलील के बेतुकी अल्लाह जो है कुरान के अंदर फरमा रहा है कि भाई तुम जो ये बात कर रहे हो, ये यहूदी भी यही बोलते थे ना कि हम तो जहन्नम में जाएंगे नहीं। अगर हम जहन्नम में जाएंगे तो कुछ टाइम वहां पे रुकेंगे, बाद में अल्लाह हमको जन्नत में डाल देगा। तो सूरह बकरा के अंदर अल्लाह ताला ने फरमा दिया, क्लियर कर दिया कि क्या तुम्हारे पास अल्लाह की कोई सनद है, कोई लिखी हुई चीज है, कोई आसमानी किताब है जो तुम ये बात कर रहे हो? ये तो ऐसा है कि तुम अपनी मर्जी से बोल रहे हो, तो कुछ भी बोल दो। तो यही बात हेलो, है यहाँ अस्सलाम पे। वालेकुम जी कोई किसी ने? वालेकुम जी। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखें, इनके गिनान में कुछ बेनिफिट्स होंगे, ऐसा कोई ना नहीं है कि बेनिफिट्स नहीं होंगे। एक कुरान की आप 22वें पारवी की 13वीं आयत जरा लाएं, या स्क्रीन पे मैं आपको बताता हूँ। 22वें पारवी की 13वीं आयत, 22-13 जरा स्क्रीन पे चले, मैं आपको चीज़ बताता हूँ। जी अजी अमीन भाई, आप कंटिन्यू कीजिए जब तक मैं जी, स्क्रीन पे लेके आती हूँ जी, तो कामर भाई इसको ये जो कंक्लूड कर। 22वें पारे की जो 13 आयत है, उसमें अल्लाह ताला कहते हैं कि ये लोग उससे दुआ करते हैं, ये लोग उससे दुआ करते हैं जिसका नुकसान करीब है उसके फायदे से, और बहुत बुरा है इनका मौला, बहुत बुरा है इनका मौला और इनका एसोसिएट। तो बात ये है कि ये जिनसे दुआ कर रहे हैं वो उनको फायदा तो दे रहा है, लेकिन उसका नुकसान ज्यादा करीब है, उसका नुकसान। करीब और अल्लाह कहता है बहुत बुरा है इनका मौला और बहुत ठीक बुरा है इनका एसोसिएट। और बिल्कुल। इसी सूरत की जो आखिरी आयत है, अल्लाह कहते हैं मैं तुम्हारा मौला हूँ, नेमल मौला, कितना अच्छा हूँ मैं मौला, मन कितना अच्छा नसीर मैं नसीर हूँ। तो बात यह है नसीर। कि अल्लाह ताला सूरह फुरकान में कहते हैं, सूरह सूरह अल्लाह ताला जो है सूरे लुकमान, इसमें कहते हैं कि ये लोग लाहवल हदीस लाते हैं कि अल्लाह के रास्ते से हटाएं। जो सूरे इस सूरत की पहली आयत है, अलिफ लाम मीम, तिल का आयतुल किताब अल हकीम, ये किताब हकीम है, हुदा व रहमत लिल मोहसिनीन। फिर अल्लाह बाद में कहे वो मिनन नासी मन युजादिलु फिल्लाहि बिगैरि इल्मिन व यतकल्लम। और ये लोग ऐसी हदीस लाते हैं, लाहवल हदीस ही यूज़िलन सबीलिल्लाह, कि ऐसी हदीस लाते हैं कि अल्लाह के रास्ते से हटाए। तो अल्लाह के रास्ते से हटाने, और जब वैसा तुतला अली आयत होना, जब इनके सामने आयतें तिलावत की जाती है तो अपने ऐसे भागते हैं, कमर मोड़ के अकड़ते हैं और अपने कान में इनके जो है जैसे बहरा बना जाता है। ठीक तो ठीक कोई ना कोई चीज माशाल्लाह लाएंगे जी। जिसे, तो अभी अगर वे 22वें बारे की तेरी बहन देखेंगे, इसमें यही इस्माइलियों के बारे में लिखा है कि लोग उससे दुआ करते हैं जिसका नुकसान करीब है उसके फायदे से, और ठीक बहुत ठीक बुरा है इनका माशाल्लाह मौला। जी। माशाल्लाह कमर भाई, आपकी बातें माशाल्लाह कुरान से अल्हम्दुलिल्लाह आज गिनान के हवाले से प्रोग्राम कंक्लूड करके, और फिर इंशाल्लाह कुरान से इसका रिबटल करेंगे।
अमीन भाई, अभी कुछ और ज्ञान के हवाले से आई ओपनिंग इंकशाफात करने वाले हैं। अमीन भाई के पास वापस चलते हैं। अमीन भाई, वालेकुम जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व सलाम। जी बरकातुहू। भाई, देखिए, जजाक अल्लाह खैरन, कमर में आपने बिल्कुल सही फरमाया, और यहाँ पे जो है मैं आपकी चैनल के थ्रू पूरे इस्माइलियों को, मैं जो है ना, एक बार, मैं ये बार बार कहता हूँ लेकिन इस बार मैं दो हाथ जोड़ के आपको रिक्वेस्ट करके जो है मैं बता रहा हूँ, मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि भाई आप न्यूट्रल बन के, न्यूट्रल से मेरा मतलब ये है कि आप जो है ना, एक ये समझ लीजिए कि आप खन्ने की धार पे खड़े हुए हैं, आप पुल सिरात पे खड़े हुए हैं, और एक बार आप ये कुरान हकीम को, कुरान मस्जिद को, जो जबान आप जानते हो, जो लैंग्वेज आप जानते हो, वो लैंग्वेज के अंदर एक बार आप पढ़े, उसके ऊपर गौर करें कि मेरा अल्लाह क्या कहने वाला है। और अगर आपको कोई डाउट है, अगर ये आपके इमाम साहब जो कहते हैं ना कि कुरान को जो है नऊज बिल्ला हजरत उस्मान ने बदल दिया, तो मैं आपको कहूंगा कि ये बहुत बड़ा बोहतान है, नऊज बिल्ला बिल्कुल हजरत उस्मान पे नहीं लेकिन अल्लाह के ऊपर। इसीलिए मैं ये कह रहा हूं कि अल्लाह ने कुरान के अंदर फरमाया है कि कुरान की हिफाजत करने की जिम्मेदारी मेरी है। जब अल्लाह ने जिम्मेदारी ले ली और हम कहेंगे कि किसी ने उसको बदल दिया, तो हम अल्लाह के ऊपर जो है वो नऊज बिल्ला हम शक कर रहे हैं। आप समझ रहे हैं बात को? तो इस्माइली जो है ये चीजों से निकल जाए, कुरान अल्हम्दुलिल्लाह वही कुरान है जो हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जिसको पढ़ा, जिसके ऊपर अपनी पूरी जिंदगी बिता दी, और जिसके ऊपर उन्होंने शहीद शहीद हो गए, वो अपने आप को शहीद का दर्जा दिला दिया, ये वही कुरान पे चलने का नतीजा है। और मैं आपको वही बेशक कुरान पे चलने की दावत दे रहा हूँ, ठीक है? और आप पढ़े, और आप जो है ना, देखिए एक चीज और, एक चीज जो है, एक एक छोटा सा अमल कीजिए। देखिए, अगर आपको कुछ डाउट है तो यहाँ पे ये चीजें सामने आने से डाउट तो रहना नहीं चाहिए। फिर नहीं भी रहना चाहिए। अगर आपको कोई भी, अगर कोई भी, खुदा ना खास्ता, अगर आपको कोई डाउट है तो मैं आपको कहूंगा, देखिए मैं कहता हूं और आप करो, मैं ये नहीं चाहता हूं, और मेरी कोई औकात नहीं है मैं किसी को राह रास्त पे लेके आऊं, ये मेरे बस की नहीं है। ये तो जो है अल्लाह ने अपने हाथ में हिदायत तो रखी है, वो तो जिसको चाहे उसको दे देवे, ठीक है? वो तो बेशक अल्लाह का बड़ा करम है, बड़ी बड़े बड़ा बड़ा करम है कि यहाँ पे जो मेरे मेरे साथ मेरे जो रिवर्टेज भाई बैठे हैं, जो मेरी रिवर्टेज बहनें हैं, अल्लाह का हम सब पे बहुत बड़ा एहसान है कि अल्लाह ने हमको हिदायत दी। बस अल्लाह से दुआ यही है कि या अल्लाह तू हमें इस्लाम वाली जिंदगी अता फरमा, और हमारा अमीन खात्मा ईमान पे कर, ठीक है? ईमान अमीन मिल जाना ना वो फकर की बात है, लेकिन ईमान को लेके जाना वो फिकर की बात है। तो देखिए, बेशक आपको समझाने के लिए हम हमारी कब्र तो खराब नहीं करेंगे, ये मैं आपको खुला बोल रहा हूँ। देखिए, झूठ बोलना इस्लाम के अंदर गुनाह है, कबीरा है, ठीक है? यानी बेशक कि बहुत बड़ा गुनाह है। तो आपको सीधे रास्ते पे लेने के लिए कोई अपनी कब्र तो खराब नहीं करेगा। यहाँ पे कोई भी जो बैठे है, जो बहन है, कोई भाई है, अगर वो अपनी कब्र खराब करके आपकी कब्र को संवार रहा है, तो मैं कहूंगा कि वो बेवकूफ है। तो इसीलिए जो है मेरे प्यारो, एक बार कुरान पाक को, आपको जो जबान आती है उस जबान के अंदर वक्त निकाल के सुनिए। ये कोई किस्से कहानी नहीं है, हिदायत की किताब है, कल उसके ऊपर फैसला होने वाला है। आप वक्त निकालिए, क्योंकि अल्लाह ने हमको पैदा ही इसीलिए किया है कि हम अल्लाह की इबादत करें। और स्क्रीन के ऊपर जो गिनान शो हो रहा है, देखिए वो भी गिनान पीर सदर दिन का है, और माशाल्लाह रोमन इंग्लिश के अंदर है, तो बिल्कुल सब लोग, इंडियन पाकिस्तानी सब लोग ये पढ़ सकते हैं। क्लियर है। इसके अंदर आप देखिए, आप सेकेंड लाइन पे गौर करेंगे, सब रोजे रमजान के रखे। देखिए यहाँ पे शुक्रवारी बीज नहीं बोला, चांद रात की बीज नहीं बोला, सब रोजे रमजान के रखे। अभी इस्माइली क्या कहते हैं, अब इस्माइली को जो उसके स्कॉलर पढ़ाते हैं ना, उसके स्कॉलर जैसे खलील अंदानी है, ये पूरे जो हाँ बेचारे पढ़ाते हैं उसको क्या बोलते हैं कि वो टाइम पे लोग जो कुछ भी खा लेते थे, तमीज नहीं थी खाने की, इसलिए 1 महीना, हाँ ये कहते हैं, इसीलिए जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्लिमों को 1 महीना रमजान का रोजा रखने के लिए बोला, ये जवाब अस्तगफिरुल्लाह। देते। लेकिन ये जो पीर सदर दिन है वो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम के नहीं थे, और उन्होंने तो आपको यानी हमको इस्माइलियों को ये बताया है कि सब रोजे रमजान के रखे। अब आप क्या बोलोगे, दिख रहा है ना क्या आपको? बोलेंगे?
बिल्कुल क्लियर है। मेरे ख्याल से रमजान से पहले इतनी बड़ी बात सामने आ जाना इनके किताब से, शायद ही अल्लाह पाक आपको लिए एक नॉक कर रहे हैं, इस्माइली जमात आपको नॉक कर रहे हैं अल्लाह पाक हिदायत के लिए। अब भी देखकर नहीं रमजान के रोजे रखेंगे तो फिर अपनी कब्र काली करेंगे। ये आपकी किताब है, ये कोई कुरान शरीफ नहीं है। आप गिनान मानते हो, गिनान को तो कम से कम मान लो। जी बहुत क्लियर है, बिल्कुल रोजे रमजान के। अच्छा, अभी अभी देखिए, मैं इसमें कलमा आपको बता रहा हूँ। कलमा देखिए, आपको शोर है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये गिनान की लाइन है, कलमा भी। बुक वैसे ही रखी है, मैं वैसे दिख रहा था, बिल्कुल सही। स्ट्रेट कर लीजिए, अपनी तरफ कर लीजिए। हाँ ऐसे सही है। कौन सी लाइन? दिख रहा आपको? ये फर्स्ट पैराग्राफ की लास्ट लाइन, छोटे अक्षरों में ये देखिए, बिल्कुल ला बिल्कुल, हाँ इलाहा छोटी छोटी, इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर मोहम्मद रसूलुल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिल्कुल क्लियर है, इसमें कोई ये भी वाजिब इजाफा नहीं है। फर्ज, इसमें वाजिब फर्ज, इसमें रोजे कयामत, कयामत का दिन, रोजे कयामत सही करी जाने, कयामत के दिन को सही करके मानो। ये जो आप कह रहे हो ना, असल में वासिर हो जाएगा, सब कहने की बातें हैं, सब सिंबॉलिक है। तो यहाँ पे फिर सदरदीन कह रहे हैं, भाई सिंबॉलिक नहीं है, रोजे कयामत को सही करी जानो। सही से मानो, बिल्कुल सही करी क्लियर। जाने, रोजे कयामत को सही करी जाने, रब कहे सो कुरान मन में थाने। देखिए, रब कुरान को दिल में रखो, कहे सो कुरान मन में थाने, यानी तुम्हारे माइंड के अंदर कुरान को थाम के रखो। आगे देखिए, पढ़े कुरान किताब बुझे तो तुझे राह नबी जी की सूझे। अगर कुरान पढ़ोगे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता तुम्हें मिल जाएगा। किसी ने जो ना अल्लाह। हमारी माँ को पूछा, हमारी माँ यानी कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलिया है मोहतरमा, कि भाई नबी जी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी कैसी थी, जी तो तकरीबन आयशा माँ थी। उन्होंने जवाब दिया कि क्या आपने कुरान नहीं पढ़ा। उन्होंने जो जवाब अच्छा दिया, क्या आपने कुरान नहीं पढ़ा, बोले जैसा कुरान है वैसी नबी की जिंदगी थी। तो यहाँ पे देखिए, पीर सदरदीन बता रहे हैं कि अगर तुम कुरान को पढ़ोगे, कुरान के ऊपर कुरान को अपने मन में बसा के रखोगे, तो तुम जो है नबी की राह पालोगे। ये नबी की राह है, अच्छा ठीक है। सो ये पर सारी चीजें जो है राह, ये जो है राह निरंजन आपसे सूझे, जो मुख अहमद प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करे बुझे, तो राह निरंजन अल्लाह आपे सूझे। तो ये सारी चीजें देखिए, तो पीर सदरदीन, इसीलिए मैं कहता हूँ कि भाई मैं फिर से ये चीज को, ये तीसरी बार दोहरा रहा हूँ कि बार मेरे बार बाप दादा जो है, मेरे बाप दादा जो है वो बेवकूफ नहीं थे कि जलाराम बापा को छोड़ के आगा खान बापा को पकड़ ले। वो माशाल्लाह अक्ल वाले थे, उन्होंने 33 करोड़ को छोड़ा एक अल्लाह के वास्ते। और जो इबादत बताई गई थी वो नमाज थी, जो जकात, जो दशोन बताई गई थी वो 2.5% गरीबों को देने की थी, जो हज बताई थी वो काबा शरीफ की थी, जो रोजे बताए थे वो रमजान के थे, ठीक है। और 5 पिलर जो इस्लाम के हैं, ईमान भी आपने देख लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कोई भी गिनान में आपको अलियुन अमीरुल मोमिनीन अलीउल्लाह नऊज़ु बिल्लाह नहीं नहीं मिलेगा, मिला। ठीक है, कोई नहीं गिनान में नहीं मिलेगा। सेकंड जो है नमाज, 5 वक्त की कहीं पे भी आपको 3 टाइम की दुआ नहीं मिलेगी। नमाज का थर्ड लफ्ज चीज था, जो है रमजान के रोजे, रमजान बिल्कुल के रोजे आपको यहाँ पे जकात। गिनान में चांद रात की बीज के बारे में नहीं मिला। ज़कात 2.5% आपको 12.5% दशोन नहीं मिला, बिल्कुल नहीं। ठीक है। सो ये 5 पिलर जो है इस्लाम के, ईमान, नमाज, रोजे, हज और जकात, तो ये सारी चीजें जो है वो मेरे अच्छा बाप दादा की जो दावत हुई थी वो इस्लाम पे हुई। तो यही 5 पिलर, 5 पिलर्स ऑफ इस्लाम से यही है जिसके ऊपर हमें चलना है। और अगर मैं आखिर में इंशाल्लाह जो है ऑलमोस्ट 1 घंटा 20 मिनट तक प्रोग्राम चला गया है, किसी के कुछ क्वेरीज है तो इंशाल्लाह ले लेंगे, अगर आप इजाजत दे तो ये आज इतना रखेंगे इंशाल्लाह। अगर ये तो, ये मैंने जैसा बोला समंदर है,
अगर आज पूरी रात भी आप बात करेंगे गिनानों के ऊपर तो ये कम है, क्योंकि अभी तो हमने लिए ही कितने, तीन चार गिनान या पांच अभी गिनान तो के ऊपर स्टार्ट हमने हुआ बात, है। मैंने ठीक ये है? प्रोग्राम तो के इस स्टार्ट में ही फरमाया था कि ये ऐसा टॉपिक है कि इस पे ऑलरेडी हमारे पास काफी सारे रिवर्ट हमारे भाई वो रेडी हैं, उनके पास भी बहुत सारी नॉलेज है। अल्हम्दुलिल्लाह अली भाई ने तो बहुत ही बेहतरीन तरीके से प्रूफ के साथ दिखा के हमें बताया कि ये है गिनान, ये है ट्रांसलेशन, ये है अकीदा। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल इसके पार्ट्स बनेंगे और हमारी कोशिश ये रहेगी कि गिनान को कम्प्लीटली हर फ्राइडे को हम कम्प्लीट हर इनके गिनानों से, जिस तरह अभी कुछ मुझे मिल रहे हैं मैसेजेस खलील की तरफ से भी कि आप लोग जो है वो चेरी पिकिंग कर रहे हैं गिनान की भी, इसका भी जवाब आपको अली भाई जरूर देंगे अभी थोड़ी देर में। अगर अली भाई गिनान के हवाले से ये प्रोग्राम अगर आपने अभी एंड करना तो अब हम क्वेश्चन ले लें जैसे आप इजाजत दें, अगर वरना 2 घंटे का हमारा प्रोग्राम होता है नॉर्मली। वालेकुम अस्सलाम नहीं, अगर सलाम जी बिलाल भाई। जी, मैं माशाल्लाह माफी चाहता हूँ इंटरप्शन की, मगर मैं अली भाई को खिराज तहसीन पेश करना चाहूंगा कि इतना माशाल्लाह आज का प्रोग्राम तो इज लाइक अ क्राउन ऑफ ऑल द प्रोग्राम, लेगेसी लेगेसी बिल्कुल एक लेगेसी तरह बिल्कुल, का मतलब आई ओपनर। ट्रेजर छोड़ के जाएंगे इंशाल्लाह, और ये आने वाली नस्लें जो हैं वो अली भाई के लिए दुआएं करती रहेगी इंशाल्लाह। और ऐसा ओके जी जी बिलाल भाई माशाल्लाह, नहीं नहीं बस दिल से दुआ निकलती है अली अली भाई, आपको जन्नत फिरदौस में आपके दर्जात बुलंद करे अल्लाह, और इस्माइल को आमीन आंखें खोलने की आमीन तौफीक अता आमीन फरमाए, दिल से दुआ निकलती है माशाल्लाह, बड़ा जबरदस्त प्रोग्राम है माशाल्लाह, जबरदस्त। बाकी एंड करने का दिल नहीं कर रहा, मैं भी जा रही बिल्कुल थी कि अली भाई को मैं और टाइम दूंगी नेक्स्ट फ्राइडे तक इंशाल्लाह। हमारे पास एक और हमारे रिवर्ट भाई हैं, उन्होंने भी प्रोग्राम अपने लिए प्रिपरेशन कर ली है, वो भी गिनान पर है, वो भी जो है वो शॉकिंग है इंशाल्लाह, और अल्लाह पाक उसे भी इतना ही कामयाब बनाएंगे और उससे ज्यादा कामयाब बनाएंगे क्योंकि ये सब टीम वर्क है अल्हम्दुलिल्लाह जी। और कोई बात करना चाहेगा अली भाई के जी। देखिए से? यहाँ पे जो है ना, मैं एक लास्ट बात, जन्नत तो हमने बता दी लेकिन जहन्नम की बात नहीं हुई, ठीक है? मतलब बिल्कुल कुल सिरात आ गई, जन्नत आ गई, जहन्नम के बारे में पीर का गिनान है, तंत्र जाली ने जीवड़ो साणस ये तोड़ावशे त्यारे जीवड़ो करशे पुकार। ये जहन्नम के अजाब के बारे में जो है पीर गिनान के अंदर फरमा रहे, तंत्र जाली ने जीवड़ो यानी शरीर को जब इजा दी जाएगी, ठीक है? सांड सी बोलते हैं यहाँ पे पकड़ को, जो पकड़ने की चीज रहती है ना, जैसे आप ये तवा वगैरह पकड़ते हैं, जिससे हाँ पकड़, हैंडल जिसको कर जिसको सांड जे हैंडल, जिसको सांड सी बोलते हैं गुजराती के अंदर। तो ठीक तंत्र जाली ने जीवड़ो साणस ये तोड़ा उसे त्यारे जीवड़ो करशे पुकार, नहीं तिया माता वहां पे माँ नहीं है, नहीं तिया पिता वहां पे बाप भी नहीं है, नहीं तिया बेन न भाई, ना वहां पे तेरी बहन रहेगी ना वहां पे तेरा भाई रहेगा, एग्जैक्ट ठीक है? जहन्नम की ये जो अक्कासी। जी वही वही मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये जो है सारी चीजें, देखिए आखिरत असल मुबारक में वासिल होना, ये जो है नया नया कॉन्सेप्ट इस्माइलियों को गुमराह करने के लिए लाया गया है। ना तो कुरान के अंदर उसकी कोई वजूद है, ना तो जो है गिनानों के अंदर आपको पीर सदरदीन के जो हमारे बाप दादा को जिसने इस्लाम की दावत दी थी, ना उसके गिनान के अंदर आपको ये वजूद मिलेगा। ये सारी चीजें बनी बनाई हुई चीजें जो है, ये सारी इस्माइली मिशनरीज की घड़ी हुई किस्से है, बेचारे अपने अपने हिसाब से घड़ लेते हैं, अपने अपने हिसाब से स्टडी कर लेते हैं, कुछ भी तोड़ मरोड़ के कुरान की आयतों को पेश कर देते हैं, और इसी तरीके से जो है ये बेचारे हमारे भोले भाले इस्माइलियों को बेवकूफ बनाने का काम करते हैं। और मोस्ट मोस्ट ऑफ द टाइम ये भी होता है कि स्कॉलर्स को भी बेचारों को नहीं मालूम होता है, कभी कभी ऐसा होता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ, देखिए बहुत सारे ऐसे स्कॉलर्स हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़े बड़े मिशनरी थे, मैं उनके उसके रास्ते में आया हूँ, मैं उसके टच में आया हूँ, और मेरी एक आदत है कि मैं हर हर एक जब कोई ऐसा बंदा मिल गया तो मैं उसको पकड़ के उसको निचोड़ता हूँ कि भाई क्यों ऐसा क्यों, आप तो ये थे आप तो वो थे। तो मैंने देखा है वो भी बेचारे जो है तकरीबन मिशनरी ऐसे ही है कि जैसे ये आम पब्लिक है, जब वाइज करनी होती है तो कुछ कुरान के एग्जाम्पल्स ले लिए, कुछ इधर उधर से जो है एग्जाम्पल्स ले लिए और अपनी वाइज को मुकम्मल कर देते हैं, बाकी जो है हिदायत की नीयत से या तो पूरा कुरान, इवन ऐसे भी कुरान उन्होंने पढ़ा नहीं होता है। उनको जो ये जमात खाने में भी जो बेचारों को सिखाए जाते हैं तरीका बोर्ड में, वो यही पांच छह सात आठ 10 आयाते कि जिसके अंदर से उनको कहां से तो भी इमाम शब्द मिल जावे,
या कुछ ऐसी बात मिल जाए कि जिसकी वजह से वो अपने इमाम को प्रूव करने में लग जाए। बाकी कुरान के अंदर जो है 6200 के ऊपर आयाते हैं, जिसके अंदर आखिरत है, जिसके अंदर जन्नत है, जिसके अंदर जहन्नम है, जिसके अंदर दुनिया में कैसा रहना है, जिसके अंदर अपनी विरासत को किस तरीके से तकसीम करना है, ठीक है, हर चीज अल्लाह ने खोल के बयान की हुई है। तो पूरा कुरान पढ़ो, और अल्लाह कुरान के अंदर फरमा रहा है आयत का मफ़हूम में, हे ईमान वालो पूरे पूरे ईमान में दाखिल हो जाओ, ठीक है, आधे अधूरे नहीं, पूरे पूरे। और ये अल्लाह हिफाजत फरमा, ये आज मेरे इस्माइलियों की हालत ये हो गई है, जब बेचारे हिंदू से मिलते हैं तो कहते हैं कि भाई हम तो हिंदू है, हम तो मॉडर्न मुस्लिम है, हम मुस्लिम नहीं है, हम तो प्रसाद भी खाते हैं, हम सब करते हैं, क्योंकि बेचारों को सिखाया ही जाता है यूनिटी इन डाइवर्सिटी। और इमाम का कॉन्सेप्ट आप देख लीजिए, अल्लाह कुरान के अंदर फरमा रहा है ला शरीक अला, अल्लाह जो है अपने आप के साथ किसी को शरीक करना पसंद नहीं कर रहा है। और इमाम साहब का जो अभी रिसेंट कॉन्सेप्ट है वो है यूनिटी इन डाइवर्सिटी, कि भाई तुम भी सही हो, हम भी सही है, हिंदू भी सही, क्रिश्चियन भी सही, यहूदी भी सही, आओ सब मिलके सही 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 कर दे। अरे कैसे होगा भाई, कैसे होगा, सही नहीं होगा ना, हाउ इट विल पॉसिबल। जब अल्लाह कुरान के अंदर मोर देन 750 टाइम्स 750 से ज्यादा मर्तबा बता रहा है कि भाई अल्लाह शिर्क का गुनाह माफ नहीं करेगा, अल्लाह जो है वो बुत की पूजा को नहीं एक्सेप्ट करेगा। आप देखिए कुरान की आयत में आपको आपको जो बताऊंगा ना, तो आपको पूरा ये आपको समझ में आ जाएगा, जिसके अंदर अल्लाह फरमा रहा है उस आयत का मफ़हूम में, हे ईमान वालो अपने आप को और अपने अहलो अयाल को दोजक की आग से बचाओ, जिसका ईंधन है इंसान और पत्थर। अब देखिए यहाँ पे पत्थर क्यों है, उलमाओं ने, हाँ उलमाओं ने जो जो है ना उसकी जो बयान किया तफसीर, उसके अंदर फरमाया है कि जो पत्थर की लोग इबादत करते वो पत्थर भी जहन्नम में डाले जाएंगे, और अल्लाह कहता है उससे ही आग, हाँ उससे ही आग आपकी जो है वो जलेगी। तो ये अगर ये आप समझ रहे कि पत्थर का मतलब जो है वो खाली भूत की और मूर्ति है, नहीं, ये फोटो भी भूत है। ये फोटो क्या है, आपने आप, आपके चैनल पे ही मैंने देखा था जो है माशाल्लाह पूजा हो रही है इमाम साहब, बकायदा मैं तो देखता हूँ जमात खानों के अंदर हो रही है, शादी ब्याह में होता है, हर जगह पे होता है, ठीक है, उसमें कोई नई चीज नहीं है। लेकिन यहाँ पे इस्माइलियों को गौर करना पड़ेगा, और ये अल्लाह देखिए, अल्लाह ने हमको पैदा किया, हम कुछ नहीं थे, अल्लाह ने हमको बना दिया, जब कुछ नहीं थे तो बना दिया, अब सब कुछ है तो क्या उसके लिए मुश्किल है कि वो हमें खड़ा करेगा और हिसाब लेगा, उसके लिए कुछ मुश्किल बात है उसके लिए, बिल्कुल नहीं है, वो कुन फयकुन का मालिक है, वो कहता है हो जा और हो जाता है। तो ये अल्लाह का हाथ है इमाम, अल्लाह का पैर इमाम, ये सारी चीजें जो आपको अबू अली ने पढ़ाई है मेरे भाई मेरी बहन, ये सारा धोखा है। आपको बेवकूफ शब्द में यूज कर रहा हूँ, मैं बहुत ही माजरत चाहता हूँ, माफी चाहता हूँ, लेकिन हकीकत बता रहा हूँ, आपको बेवकूफ बनाया जा रहा है। आप खुद स्टडी करो, मैं कहता हूँ इसलिए नहीं, आप स्टडी करो, आप अल्लाह का कुरान पढ़ो, और एक तस्बीह मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप कर सके तो डेली जो है खाली 2 मिनट निकालो अल्लाह के वास्ते, उसके अंदर या रहमान या रहीम या हादी, ये 21 मरतबा, या रहमान या रहीम या हादी, ये 21 टाइम्स आप पढ़ो और कहो या अल्लाह तू मुझे सीधे रास्ते पे चला दे, इंशाल्लाह वो चला देगा, क्योंकि मैं आपको भूत की पूजा करने के लिए थोड़ी बोल रहा हूँ, मैं तो उस अल्लाह की इबादत करने के लिए बोल रहा हूँ जो सब कुछ कर सकता है, अगर आपकी नीयत सही होगी तो वो चला देगा, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। तो इसके ऊपर गौर करे, या रहमान या रहीम या हादी 21 मरतबा डेली, 1-2 मिनट लगेंगे आपको, और अल्लाह से मांगो और अल्लाह चलाएगा, अल्लाह सुबहाना ताला फरमाते हैं कि हिदायत मैं उसी को दूंगा जो उसका तलबगार होगा। अली भाई आपकी बातें इस्माइली सुने ना सुने, इंशाल्लाह आपकी ये दीवी तस्वीर हम मैं तो जरूर पढ़ने वाला, किसका अज्र सवाब मुझे मेरे घर वालों और आपको भी इसका मिलता रहे। और बहुत ही अच्छी तस्वीर है, हिदायत मांगते रहेंगे तो कभी गुमराह नहीं होंगे, अल्लाह का साया अल्लाह की रहमत हमारे ऊपर हम सब के ऊपर रहे। इस्माइली हजरात जरूर इस चीज पर अमल करें, बिना किसी दिल में इधर उधर की बात सोचे कि ये इस्माइली हम इस्माइली है तो हम इसकी तस्वीर क्यों ले लें, ये अल्लाह का कलाम ही आपको बता रहे हैं, अल्लाह के नाम ही बता रहे हैं माशाल्लाह से। जी मलिक खोजा भाई कुछ कहना चाह रहे थे, जी मलिक भाई। बस आज अली भाई ने दिल हिला दिया, दिमाग हिला दिया, ईमान ताजा कर दिया, अल्लाह अकबर।
और जितनी दुआएं निकल रही है इसका कोई हिसाब नहीं है। बहुत अल्लाह ने, ये प्रोग्राम आपका सुपर हिट हो गया ये मेरे हिसाब से। मैं अब मेरे आज दवाई खाया, मैंने 5 दवाई खाई है लेकिन मैं बैठा हूँ अभी तक, नींद नहीं आ रही, सोने का मन नहीं कर। नहीं माशाल्लाह, बहुत बहुत इन्फॉर्मेटिव भी है। बस ये है कि ये जितने हमारे भाई जो सुन रहे हैं, और जो भाई बेचारे सुन, हमारे जो खलील भाई है, वो मेरे को तो उनके लिए बहुत रहम आ रहा है कि बेचारे वो आते हैं हमेशा। ये एक वाकया याद आया, मुझे एक वाकया याद आया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कुछ सहाबा जो ईमान नहीं लाए थे, वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास छुप के आते थे कुरान सुनने के लिए। ये कुरान जो है ना, वो अपनी तरफ दिल दिल जो है कुरान जो है अपनी तरफ खींचता है। वैसे खलील भाई का भी दिल यहाँ हमारी तरफ खींच रहा है, क्योंकि हमारी बात हक है, तो वो सुनने आ जाते हैं बेचारे अल्लाह की जात से। उम्मीद है एक दिन अल्लाह अल्लाह उनको हिदायत भी देगा। आमीन। हाँ, तो मैं खलील भाई को बहुत बहुत मुबारकबाद दूंगा कि आप आते रहे, सुनते रहे इंशाल्लाह, और एक दिन अल्लाह पाक जो है वो आपके अंदर जो भी, अल्लाह पाक जो भी दिल में आपके है वो अल्लाह साफ करे, और अल्लाह पाक ईमान का नूर और अल्लाह का, अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, आखिरत की फिक्र हम सबके दिलों में दाखिल करे। नहीं बेशक, खलील भाई अगर आ गए ना राह रास्त पे, तो कितने नहीं, वो मेरे को, मेरे को, मेरे को अल्लाह की जात से बहन, मेरे को अल्लाह की जात से 100% की उम्मीद है कि जो ये प्रोग्राम में आ रहा है और रेगुलर आ रहा है, अल्लाह ये इसकी अलामत है कि वो इंशाल्लाह अल्लाह पाक उसको कुछ बात समझाना चाहते हैं, और वो सुन रहा है इंशाल्लाह। समियना व अताना, सुनेगा इंशाल्लाह अताअत भी करेगा इंशाल्लाह अल्लाह की जात से। बहुत बहुत शुक्रिया मलिक भाई, जजाक अल्लाह खैर आपकी दुआओं का और आपके नेक कलमात का। जी जी अली भाई जी, और आखिरी एक गिनान जो है वो मैं, क्योंकि पार्ट फर्स्ट तो हमने गिनान का देख लिया, फिर ये बोलेंगे कि पास से पार्ट सेकंड में कुछ है कि नहीं है, तो जरा एक गिनान और आखिरी मैसेज इस्माइलियों के लिए गिनान शरीफ से। तो ये है गिनान शरीफ जो है 105 गिनान, इसमें भी है पार्ट सेकंड है ये, और उसका जो गिनान है गिनान नंबर 35, और वो गिनान के अंदर ये भी अल्हम्दुलिल्लाह पीर जो है पीर सदगुर नूर का है, ठीक है, जो पीर सदर्स दिन से भी पहले आए हुए हैं। अगर आप हिस्ट्री देखेंगे तो पीर सदर दिन से पहले सदगुर नूर का नाम आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है उनका गिनान ए जी कलमा कहो रे मोमनो वाला, ठीक है। तो ये कलमा कौन सा है मैंने आपको बता दिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जो गिनान से मैंने आपको बताया। यहाँ पे देखिए जी, आल नबी तमको भेजिया इस दुनिया के बीच, देखिए नमाज बंदगी कलमा है, ये देखिए सुनिएगा, नमाज बंदगी कलमा है, कलमा कौन सा है, नमाज बंदगी है, ये है नियामत चीज, ये अल्लाह की एक नियामत है, ठीक है। यहाँ पे भी है नमाज बंदगी, और ये आप ये बोलेंगे अरे सदर दिन का था तो दूसरे पीर का क्या हुआ, ये देखिए सदगुर नूर का गिनान है, ये गिनान नंबर 35, गिनान की बुक है पार्ट 105 गिनान वाला। और यहाँ पे जो है, जो मैं मैसेज आपको देना चाहता हूँ वो है दोजख की आग से बचने का, तो वो मैसेज है ए जी जेने कलमा सुनिया नबी का, जिसने नबी का कलमा सुना, अने कलमा है नबी कबूल, और उसको जो है उसने एक्सेप्ट भी किया, तेना मुख मा है अमृत वरसता पावेगा, उसके मुख मुख के अंदर जो है अमृत आप देखेंगे, और दोजक अने दोजक थी करशे दूर, और वो बंदा जो है वो दोजक से बच जाएगा। तो यही है कलमे की फजीलत, कि जब ला इलाहा इल्लल्लाह हमारे अल्लाह का वादा है, अगर जर्रा बराबर भी ला इलाहा इल्लल्लाह दिल में होगा, यानी अल्लाह को माना होगा, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं किया होगा, तो अल्लाह उसको दोजख की आग से बचाएगा, जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है, जो दुनिया से 70 गुना ज्यादा आग है, और वो जन्नत में डालेगा। जन्नत जो है हमेश हमेश रहने की जगह है, 33 ईयर्स की एज होगी वहां पे, 34 नहीं होगा, बीमारी नहीं होगी, बुढ़ापा नहीं होगा, और 200-300 साल नहीं रहना है, हमेश हमेश के लिए शरीर के साथ में रहना है, और वही है अमरापुरी। अगर अमरापुरी चाहिए तो ये जो कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस पे हम सबको चलना है, खाली आप इस को नहीं बोलो, हम सबको चलना है। क्योंकि देखिए जब बंदा मर जाता है, उसकी जनाजा की जो नमाज होती है, तो उसके अंदर जो मुसलमान दुआ पढ़ते हैं ना, उसके अंदर दुआ में आता है अल्लाहुम्मा अहयिता हुम मिन्ना फ अहयिही अलल इस्लाम,
वमन तवफ्फैतहु मिन्ना फतवफ्फहु अलल ईमान। या अल्लाह हमारी जिंदगी इस्लाम वाली बना दीजिए और हमारी मौत ईमान वाली दीजिए हमें। ठीक है, तो यहाँ उसकी उसकी तशरीह में उलमा फरमाते हैं कि जब जिंदगी इस्लाम वाली होगी, यानी ये पांच पिलर जो पीरों ने गिनान में फरमाए, अल्लाह ने कुरान में फरमाए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हदीस में फरमाए, ये इस्लाम वाली अगर जिंदगी हम बिताएंगे तो इंशाअल्लाह ईमान वाली मौत आएगी। ठीक है, तो ये ऐसा नहीं है कि एक झटके में मैं जाऊंगा और इमाम साहब लेट जाएंगे, पुल सिरात और मैं चला जाऊंगा। ये सब हमारा धोखा है जिसके अंदर हमको मुब्तला किया गया है। बाहर निकलना पड़ेगा, स्टडी करनी पड़ेगी, और अगर हम चाहते हैं कि जो हमेश हमेश की जिंदगी है उसके अंदर हम कामयाब हो जाए। और कामयाबी क्या है, अल्लाह कुरान के अंदर फरमा रहा है, हे ईमान वालों, अपने आप को तब तक कामयाब ना समझो जब तक जन्नत में ना चले जाओ। ये आपको कोई फरमान में नहीं मिलेगा, ये आपको कोई फरमान में नहीं मिलेगा, ये अल्लाह का कलाम है, ये अल्लाह का कलाम। ठीक है, सो अल्लाह के कलाम पे चलिए इंशाल्लाह। हम सबको अल्लाह से दुआ, हम सबको अल्लाह हिदायत अता फरमाए। आमीन आमीन आमीन। बहुत बहुत बेहतरीन बात, सलाम अलैकुम। अल्लाह की किताब। वालेकुम सलाम जी खान भाई। नहीं, आज तक जो इस्माइली अगर ये बोलते थे कि नए गिना, जैसा कि हाजिर इमाम का फरमान भी है, और जो इस्माइली अगर ये बोलते थे कि गिनान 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 से जो रम नहीं मिलती है, ये है, तो आज हमारे अली भाई ने अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह तबारक अल्लाह उनको जजाए खैर दे, और हमारे बहन को भी अल्लाह जजाए खैर दे कि उन्होंने गिनान से ये साबित किया है, गिनान से माने इस्माइलियों की गिनान से ही साबित किया है। अब किस चीज का वेट कर रहे हो आप लोग, अब तो जाग जाओ, क्योंकि देखो मौत कभी भी आ सकती है। अपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को पूछा कि माने सहाबा ने पूछा मौत कब आएगी, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला आप बताओ, माने सहाबा को, मुझे एग्जैक्टली नहीं पता, तो बोले एक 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 सलाह पढ़ने के बाद, एक नमाज पढ़ने के बाद दूसरी नमाज तो नहीं बोले, एक रकात पढ़ने के बाद दूसरी रकात नहीं बोले। मौत ऐसे टाइम पर भी माने कभी भी आ सकती है कि तुम एक एक जगह कलमा, एक जगह तुम सलाम फेरोगे, दूसरी जगह सलाम नहीं फेर सकोगे, माने मौत कभी भी आ सकती है, एक सेकंड के अंदर आ सकती है, इंसान चले जा सकता है, तो वक्त बहुत कम है इस टाइम पे। ये देख लो, आज हमारे अली भाई ने माशाल्लाह इतने गिनान पे रिसर्च करके आपकी किताबों के साथ, और ऐसा नहीं कि खाली बताया है, उन्होंने फोटोग्राफ माने पूरा गिनान का रेफरेंस सारा कुछ दिया है। आज हिल जाओ, थोड़ा सा अपने थोड़ा सा मेहनत कर लो, थोड़ा सा एक कदम चलोगे ना, अल्लाह आपको इसका रास्ता खुद निकालेगा। अल्लाह जज़ाकुल्लाह खैर। बहुत बहुत शुक्रिया खान भाई, आपने भी बहुत अच्छी दुआएं और बहुत अच्छी बात कर दी। बिल्कुल, जब कबर वाले लोग क़यामत वाले रोज उठाए जाएंगे तो एक दूसरे से दरियाफ्त करेंगे कि तुम कितने दिन दुनिया में रहे, एक कहेगा शायद शाम तक सोया, अगला बोलेगा शायद मैं एक दिन सोया। तो ये हमारी हकीकत है, यही हमारा जो है वो आखिर में इख्तिताम है। दुनिया के पीछे, दुनिया की क्वालिटी ऑफ लाइफ के पीछे भागने वाले, उनको यही दर्स दिया जाता है कि अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ अच्छी करो, क्वालिटी ऑफ लाइफ अच्छी करो, लेकिन आखिरत की बात इस्माइली मजहब में नहीं होती। लेकिन इनके गिनानों से साफ पता चल गया कि इनके पीर सदरुद्दीन, मैं इसके बात कहने में झिझकूंगी नहीं, अगर अली भाई मुझे करेक्ट कीजिएगा, मेरे हिसाब से जो आपने अभी तक हमें बयान फरमाया, पीर सदरुद्दीन इस्माइली नहीं थे, वो तो मुसलमान थे। अली भाई क्या कहते हैं? बेशक नहीं, इस्माइली का कोई जो है वो था ही नहीं उसके अंदर, और वो बेशक मुसलमान थे। और उसकी मैं आपको, अगर अगर आपको प्रूफ चाहिए तो मैं आपको बोलूं कि ये जो बार भाया का एक केस चला था, ठीक है, बार भाया का केस हिंदुस्तान के अंदर बम्बई की हाई कोर्ट में चला था, और आज जो बार भाया है वो खोजा सुन्नी जमात के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। तो उन लोगों का जो केस था उसके अंदर जो गवाह के तौर पे आए थे वो पीर सदरुद्दीन के दो डिसेंडर थे, पीर सदरुद्दीन के वंश में से थे, और जो है उन्होंने गवाही दी, तो उन्होंने खुला खुला बताया भाई हम तो मुसलमान है, हम सुन्नी है, और पीर सदरुद्दीन मुसलमान थे, वो खोजा क्या है हमको नहीं मालूम, बार भाया का बॉम्बे हाई कोर्ट के अंदर, उसके अंदर आपको मिल जाएगी ये चीज।
जरूर, मैं तो आपसे आपसे ही बल्कि रिक्वेस्ट करूंगी कि कभी वो हमारे सामने भी प्रूफ बिल्कुल ले आइएगा, क्योंकि मेरे लिए तो बड़ी शॉकिंग बात है कि पीर शम्स, पीर सदरुद्दीन और इनकी बात करने वाले इस्माइली तो ये कहते हैं कि हमारे पीर और हमारे जो ये दाई थे सारे इस्माइली थे, उसमें से कोई भी मुसलमान नहीं था बल्कि सुन्नी नहीं था, वो ये कहते हैं। लेकिन जो आपने तालीमात उनकी बताई है, उन्होंने तो पूरा पूरा ऐसा लगता है कि कुरान ही अपने आसान अल्फाजों में और गुजराती में बयान करके लोगों को आसान करके बताया। बहुत बहुत इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम, बंद करने का दिल नहीं करता, लेकिन इसके अगले पार्ट्स भी आएंगे। हमें जरूर हमारी इस गिनान सीरीज में फॉलो करते रहिए। आगे भी हम अमीन भाई से गुजारिश करेंगे कि वो हमें आगे भी इन बातों पर हमें रोशनी डाले, इस्माइली जमात की तालीमात करें जो मिशनरी नहीं करते। आज हमारे अली भाई ने माशाल्लाह करके दिखाया। आखिर के 5 मिनट हैं, अगर हमारे जितने भी लिसनर्स हैं जो अभी फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग सुन रहे थे और बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक रहा, प्लीज इसमें अगर आप कुछ कहना चाहें अली भाई से या कोई सवाल करना चाहें तो आपके पास 5-10 मिनट है, जरूर हमसे सवाल कीजिए। जी जी, हमें एक सिद्ध भाई ने भी ज्वाइन किया है। भाई अगर आपको कोई सवाल है तो हमारे पास प्रोग्राम में सिर्फ 10-15 मिनट है सवाल जवाब के हिसाब से। अकबर कांजी भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने पूरा प्रोग्राम हमारा हमेशा फॉलो भी करते हैं, साथ साथ कमेंट करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आप में ड्रास्टिक चेंज आया है इस्माइलिज्म की तालीमात के हवाले से, और यही उम्मीद हम खलील अंदानी से भी करेंगे। खलील अंदानी ने काफी सारे इल्जाम भी लगाए हैं, चैरी पिकिंग की है, इसके अलावा पीर सदरुद्दीन के बाकी गिनास आप लोगों ने नहीं पढ़े, उसके बारे में भी अगर अमीन भाई बाकी गिनानों में क्या नहीं, कुछ नहीं, और इसके बारे में मैं कुछ कहना चाहूंगा। जी खान भाई, नहीं एक मिनट खान साहब, एक सेकेंड, ये जो मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था कि भाई बहुत सारे गिनानों का जो चिट्ठा है वो पीर सदरुद्दीन के नाम पे फाड़ा गया है, ठीक है, यानी कि लास्ट में जो है ना पीर सदरुद्दीन का नाम डाल दिया गया, तो उसी चीज की ये खलील अंदानी बात कर रहे हैं। तो मैं वही अच्छा, तो बता रहा हूँ, देखिए एक ही बंदा है, वो एक तरफ तो हक की बात करके एक तरफ तो ना हक की बात नहीं करेगा ना, वो तो वही झूठा हो जाएगा। भाई जब आपको कोई कह रहा है कि आप 5 वक्त की नमाज पढ़ो, आप एक अल्लाह की इबादत करो, आप जो है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ो, और वही बंदा अगर दोस्तों तो फिर उसमें और सुल्तान मोहम्मद शाह में क्या फर्क रहा, आप समझ रहे बात को? नहीं मैं मतलब आपको एग्जांपल बता रहा हूँ, सुल्तान मोहम्मद शाह के जब फरमान आपस में टकरा रहे हैं तो वही उनकी मुखालिफत करते हैं। तो ये पीर सदरुद्दीन का मामला वो नहीं था, माशाल्लाह हमारा पूरा ईमान है पीर सदरुद्दीन जो है वो खुद इस्लाम पे थे और हमारे बाप दादा की दावत उन्होंने इस्लाम पे की थी। बाकी के काफी चीजें जब मैंने आपको बताया कि सुल्तान मोहम्मद शाह को काफी मेहनत करनी पड़ी, काफी जहमत उठानी पड़ी, और ये मेहनत के नतीजे में जो है वो पीर सदरुद्दीन के नाम पे कई गिनानों का चिट्ठा फाड़ा है उन्होंने। ठीक है, मैं आपको खुला और बता रहा हूँ। अच्छा, दूसरे पीरों के जो गिनान दूसरे के रहने के वो नाम से लास्ट में आप क्या है कहे पीर सदरुद्दीन लास्ट में लाइन ऐड करती उनके नाम पे, तो इस तरीके से, क्योंकि अब एक भी बंदा जो है वो दो बात करेगा तो वही फिर तो आप नौजुबिल्ला हो, तो ये तो ऐसा हो गया ना, अपने ही पीर को झूठा कह रहे हैं ना वो। तो ये मैंने जो गिनान बोले ये भी तो सही है ना, अब मैंने जो आपको गिनान बताए ये भी तो सही है ना, अगर वो भी सही है तो फिर वो तो फिर आप ही सोच लीजिए, तो फिर हमारे बाप दादा की जो दाव फिर तो वापिस पूरे हिंदू बन जाओ, लुआना बन जाओ या सिंधी बन जाओ या तो फिर कनबी बन जाओ, पटेल बन जाओ, तो गलत हो गया। हमारा काम ही ये है कि कोई भी हक बात जो कुरान से मेल खाए उसको सामने पेश करें। अब पीर सदरुद्दीन की बात कुरान से मेल खाएगी तो हम लोगों के सामने पेश करेंगे, और अगर उनकी बात कुरान से मेल नहीं खाएगी तो उसको भी लाएंगे हम सामने, ये हमारा काम है, उसमें चेरी पिकिंग की कोई बात ही नहीं है। जो हक बात होगी तो लाएंगे लोगों के सामने कि भाई ये कुरान से, हमारे पास तो कुरान हक है, कुरान हमारे पास देखने के लिए चीज है कि भाई हक क्या है बातिल क्या है, तो पीर सदरुद्दीन की बात हक है ये कुरान से हम साबित कर रहे हैं, फॉलो करो। और दूसरा एग्जांपल नहीं, दूसरी और एक बात मैं यहाँ पे थोड़ा सा इनको कह दो कि जब हमने कुरान में बताया, कुरान से हमने साबित करने की कोशिश की और कुरान में साफ साफ सब कुछ लिखा हुआ है, और कुरान में आपको कहीं भी इस्माइलिज्म का जो माने क्रिया है जितने भी है वो कहीं भी मिलती नहीं है इस्माइलिस का, हमने वो बताया तो आप बोलते हो कि नहीं ऐसा है। हमने जब कुरान से बताया कि आज जो मुसलमान करते हैं वो सारा कुरान के अंदर लिखा हुआ है, 5 टाइम की नमाज, ज़कात, रोजा, हज, सारा कुछ हमने कुरान से बताया तो बोलते हैं नहीं आप लोग चेरी पिकिंग करते हो। अभी हमने गिनान से साबित किया तो आप ये बोलते हो,
तो माने ये तो गलत बात हो गई ना कि हर जगह पे एक्सक्यूज तो नहीं होगा ना फिर, मजहब में ऐसा कॉम्प्रोमाइज नहीं होता है, मजहब में तो एक ही जगह होती है, मजहब में कॉम्प्रोमाइज नहीं होता हर जगह पे। वैलिड पॉइंट है, यानी कि जो चीज आपके इमाम के फेवर में आप क्या से वही एक्सेप्ट करोगे। जी अली भाई। नहीं भाई, जो गिनान मैंने यहाँ पे पेश किए हैं पीर सदर दीन के, पीर सदगुर नूर के, वो गिनान की बुक से पेश किए हैं। और मैं, हम लोग जो यहाँ पे जितने भी बैठे हैं, यहाँ तक कि हमारे उलमा जो है मौलाना कासिम साहब भी है, ठीक है, तो ये सब ये बात की गवाही देंगे कि ये हक बात है जो गिनान के अंदर आई है। तो भाई हम गिनान को, हमारा जो टारगेट है वो गिनान को पेश करना या गिनान पे फॉलो करना नहीं है, हमारा टारगेट है इस्लाम को पेश करें हम, क्योंकि हमारा जो दीन है वो दीन इस्लाम है। हम आपके सामने असल में गिनान पेश करना नहीं चाहते, हम तो ये बता रहे कि भाई हाँ ये गिनान के अंदर है, आप लोग पढ़ाई करो। हम आपके सामने जो पेश कर रहे हैं वो अल्लाह का दीन है, जो दीन इस्लाम है। हम आपके सामने, हम गिनान की स्टडी करने के लिए नहीं बोल रहे, हम आपको कुरान की स्टडी करने के लिए बोले। मैंने ये बोला कि आप पार्ट वन पढ़ो या गिनान का पार्ट टू पढ़ो, मैंने आपको बोला आप कुरान पढ़ो। तो हम आपके सामने जो पेश कर रहे हैं वो अल्लाह का कलाम पेश कर रहे हैं, वो अल्लाह जिसने मुझे और आपको, हम सबको पैदा किया, किसमें से, मट्टी में से पैदा किया, वही हम सबको मट्टी में मिलाएगा और वही हम सबको मट्टी में से फिर उठाएगा और हमारा हिसाब किताब लेगा। तो हम आपको वो चीज पेश कर रहे हैं, ये गिनान तो खाली हवाले के लिए हमने आपको बताया है। और ऐसी कोई चीज, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल 100% आपने अली भाई बड़ी जबरदस्त बात कही आपने कि हमने गिनान से हवाला दिया है आपको कि जो गिनान के अंदर है वो भी कुरान की बातें करता है। और जो दूसरी चीज यही बताऊंगा कि सारे दुनिया भर के अरब अरब अरबों लोग जो मुसलमान है वो सारे लोग 5 टाइम की नमाज पढ़ते हैं, हज करते हैं, रोजा रखते हैं, कलमा पढ़ते हैं। तो आप लोग बोलते कि नहीं हम सच्चे मुसलमान है, हम सच्चे इस्माइली है, हम ऐसे है बल्कि बोलते हैं। आज जाके आज आज ये भी साबित हो गया कि आपके जितने भी माने, आपके जितने भी जो गिनान लिखने वाले थे वो भी यही बता रहे, वो भी कुरान की तालीमात दिए, माने कुरान के अंदर से ही निकाल के दिया। आज फिर अगर आप नहीं मानोगे तो फिर तो ये तो गलत बात हो गई कि माने अपने आपके साथ ये गलत बात कर रहे हो, आप लोग गलत कर रहे हो, अभी तो समझ जाना चाहिए आप लोगों को। बिल्कुल ठीक ठीक, माशाल्लाह सबके वैलिड पॉइंट है। आखिर में शेख अहमद दीदाद रहमतुल्ला, उनका तरीका कार ये होता था कि अगर क्रिश्चियन को साबित करना होता था कि अगर हमारा कुरान जो है वो सही है, तो वो उनकी किताबों में से साबित कर देते कि देखो तुम्हारी किताब में हमारी तालीमात मिलती हैं। तो जो अली भाई ने साबित किया वो ये साबित किया है कि हमारा कुरान सच्चा है क्योंकि तुम्हारा ज्ञान भी ये सब कुछ कहता है, लेकिन तुम दो सबूत को छोड़ के एक तीसरी बात करते हो जिसको कोई भी किताब सपोर्ट नहीं करती। इवन आप किसी भी कोई और भी अहले किताब की बात कर लें, उसमें भी आपके तरीके नहीं मिलते। बहुत अच्छा प्रोग्राम है, आखिर में गुजारिश करेंगे कि इस प्रोग्राम को एंड करते हैं और अगले प्रोग्राम की तैयारी लेते हैं, उसके लिए टाइम लेते हैं अली भाई से। जी अली भाई जी, कमेंट पे कोई सवाल नहीं है ना, आप कुछ बोल रहे थे, कुछ क्वेश्चन? नहीं, बस वो एक वो बार बार हंसा पूरी नगरी, पता नहीं क्या बार बार खलील अंदानी कह रहा है, मैंने तो कभी ये चीज सुनी भी नहीं है, लेकिन अगर इसका कुछ गिनान है, हंसा पूरी नगरी माँ है, वो एक गिनान है जो खलील अंदानी बोल रहे है ना, वो गिनान है। लेकिन मैंने आपको जो बताया यहाँ पे जो है, हमारा जो टारगेट है वो आपके गिनानों की स्टडी नहीं है, हमारा टारगेट है कुरान की स्टडी, कुरान की दावत देना, एक अल्लाह की दावत देना, ठीक है। लेकिन अगर आपकी बहुत ही ये जो आपका ये मानना है, तो इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम के अंदर ये आपका जो है ना हंसाजिनी नगरी वाला, वो भी इंशाल्लाह ले लेंगे, उसमें क्या बड़ी बात है, ठीक है। लेकिन मैंने जो बताया ये चीज तो आपको जहन में रखना ही पड़ेगा कि बहुत सारे ऐसे गिनान है जिसका चिट्ठा पीर सदर दीन के नाम पे फाड़ा गया है, यानी वो उनका गिनान नहीं है लेकिन उनके नाम पे रखा गया है। ठीक है जी कमर भाई, जो जो गिनान कुरान से कॉन्ट्रडिक्ट करेगा उसको दीवार पे मार देंगे, दीवार पे मार देंगे, बिल्कुल। और नहीं, और दूसरी चीज ये है कि जैसा कि अभी अली भाई ने इतने सारे गिनान का रेफरेंस दिया, गिनान में से निकाल के आपको सारी चीजें बताई है, अभी आप बोलते हो कि नहीं ये चीज है। तो जब हम लोग बोलते हैं कि कुरान की आयतों के अंदर, सारी कुरान की आयत के अंदर ये लिखा हुआ है, उसके अंदर ये है, उसका मफहूम ये है, तब आप लोग फिर पलट जाते हो, माने खलील अंदानी बोलते हो कि नहीं ये है, तो माने ये इस तरह का क्यों
आप क्या आपको समझने नहीं आती है कि आप नजरअंदाज करना चाहते हो, माने नजरअंदाज कर रहे हो कि भाई ठीक है मैं कुछ ना कुछ गलती निकालू ही निकालू, कुछ ना कुछ निकालू, बस मुझे समझना नहीं है, मुझे गलतियां निकालना है। जबकि देखो कब्र में जाओगे ना तो फिर माने हम सबको कब्र में जाना है और हम सबकी पूछ होगी, किसी को छूट नहीं है, किसी की छूट नहीं है। तो उस चीज के लिए बचना है हमें, उस चीज के लिए सोचना है। रकमुल्ला और एक दूसरी चीज ये है ना, देखिए मैं बहुत ही माफी के साथ कह रहा हूँ खलील अंदानी को, लेकिन अल्लाह का जो है ना एक हुक्म है कि भाई, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस में, मैं अभी भूल रहा हूँ कुरान में है कि हदीस में, लेकिन बेवकूफों के साथ में जो है ना आप वो मत करो, क्या बोलते हैं, दलील मत करो, आर्ग्यूमेंट मत करो, ठीक है। अगर कोई अक्ल की बात करे तो उनके साथ आर्ग्यूमेंट हो ना, कोई अक्ल की बात हो। तो यहाँ पे जो है इस्माइली को, आई डोंट थिंक सो कि ये खलील अंदानी के कमेंट से कुछ फर्क पड़ेगा। यहाँ पे जो इस्माइली है उसके लिए मैसेज तो यही है कि कुरान पढ़ना है, अल्लाह की किताब को जानना है, और मेरा अल्लाह क्या कह रहा है, जो पीर सदर दीन ने जो दीन मेरे मेरे बाप दादा को पेश किया था वो कौन सा था, और मैं 33 करोड़ को छोड़ के, जलाराम बापा को छोड़ के जिस पे आया हूं, तो ये क्या आगा खान बापा को पकड़ने का था, या तो अल्लाह के लिए मेरी दावत हुई थी, ये स्टडी करना है, इसके लिए कुरान पढ़ना है, इसके लिए जो है उसको स्टडी करके अल्लाह से तस्बीह भी करना है, दुआ भी मांगना है। तो ये इस्माइली के लिए मैसेज है। अब हमारा काम है आपको बताना, आप चाहे वैसे तो गिनान आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, आप बोलेंगे गिनान में तो ये भी है, जैसा अभी खान साहब ने बोला भाई कुरान के अंदर जैसे 6200 के ऊपर आयात है, लेकिन आप 10 या 12 या 20 ही पेश करते हो, बाकी के आयत तो आप पेश नहीं करते हो, बाकी बोलते हो कुरान में गड़बड़ी हो गई, ये हो गया, लेकिन ये तो बराबर ला लेते हो जहाँ पे आपको इमाम वर्ड मिल गया, ठीक है, हालांकि उसके मीनिंग तो अलग होते हैं, लेकिन वर्ड इमाम मिल गया तो आप ला लेते हो। तो इस तरीके से तो नहीं चलेगा ना, आपको स्टडी करना पड़ेगा, आपको कुरान को पढ़ना पड़ेगा, अगर आप चाहते हो कि वो जन्नत में जाए जो अल्लाह ने हमेश हमेश रहने के लिए बनाई हुई है, तो करना पड़ेगा। अगर नहीं इरादा है और अल्लाह हिफाजत करे, अगर यही है कि भाई मेरा इमाम, अगर ये ऐसे भी लोग हैं दुनिया के अंदर, अल्लाह हिफाजत करे, अल्लाह उनको हिदायत दे कि हमारा इमाम हमको दोजक में लेके जाएगा तो हम चले जाएंगे, ऐसे लोग हैं, क्योंकि दोजक देखी नहीं है ना, दोजक के बारे में पता नहीं है, दोजक देखी नहीं है, ला इल्मी है बेचारे, कुछ भी बोल देते हैं, तो ऐसे लोग भी है, तो अल्लाह हिफाजत करे, अल्लाह हिदायत। नहीं तो दोजक नहीं, अली भाई जैसा कि आपने बताया अभी दोजक नहीं देखी है, तो अगर दोजक नहीं देखी है तो एक काम करो, उबलता हुआ पानी के अंदर एक दफा उंगली डालो 1 मिनट के लिए और देखो क्या नतीजा होता है, तो फोर दोजक तो उससे कई गुना ज्यादा है 1 मिनट के लिए, या गरम गरम तवा होता है, गरम गरम तवे को डायरेक्ट हाथ से पकड़ो तो कितना गरम होगा, माने बर्दाश्त कर सकोगे, वो नहीं कर सकोगे तो फिर अल्लाह की तो शक्ति वहां पे तो बहुत ज्यादा है ना फिर। और शिर्क का गुना जो है वो तो माफी के काबिल नहीं है, और जो भी दुआ के अंदर हो रहा है वो शिर्क हो रहा है, जो भी इस्माइली की जो भी प्रोसीजर से, चाहे दुआ मांगना हो या कोई भी, चाहे बैतुल ख्याल हो या एक्स वाई जेड कोई भी हो, हर चीज शिर्क के अलावा नहीं हो रही है, तो जो है आपको देखना पड़ेगा, अल्लाह शिर्क का गुना माफ नहीं करेगा। जब आप कुरान पढ़ेंगे तो आपको ये चीज सामने आ जाएंगी, और उसके अंदर है दोजक क्या है, और भी मजीद दोजक के बारे में जानना है तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों की किताबों की किताबें हैं, आप उसके ऊपर देखें, आज आपको आपको जो है ना ऑनलाइन हर चीज मिल जाएगी, आप स्टडी करो। आज का इस्माइली, मैं अभी भी कह रहा हूँ, मेरा जो इस्माइली है ना, ना मेरे बाप दादा बेवकूफ थे, ना आज का मेरा इस्माइली भाई या मेरी इस्माइली बहन बेवकूफ है, वो जानना चाहते है, वो कंपेरेटिव स्टडी करना जानते हैं, और इंशाल्लाह वो करेंगे, वो ना उसमें खलील अंदानी कुछ कर पाएंगे, ना अबू अली कुछ कर पाएंगे, ना कोई कुछ कर पाएगा, क्योंकि आज लोगों को तलब है, और जिसको तलब है इंशाल्लाह अल्लाह उनको इनको हिदायत देगा, हम सबको अल्लाह हिदायत दे, मेरी ये दुआ है, और मेरे पूरे इस्माइली भाई बहनों के लिए मेरी मेरी दुआ है कि अल्लाह जो है पूरे मेरे इस्माइली भाइयों को बहनों को जो सही सही सीधा रास्ता इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, कि अल्लाह उनको हम सबको सीधे रास्ते पे चला दे। लेकिन सूरह यासीन के अंदर अल्लाह फरमा रहा है वह अनिया बुदूनी हाजा सिरातुम मुस्तकीम, और ये कि तुम मेरी ही इबादत करो वही सीधा रास्ता है, तो इस पे चलना पड़ेगा अगर जन्नत चाहिए तो। अगर कि कोई कहे कि देखा जाएगा तो फिर तो कल कयामत कोई दूर तो नहीं है, जैसे अभी आपने सिस्टर बताया था ना कि भाई कल कयामत के जब बंदे को उठाया जाएगा, पूछा जाएगा कितना रहा, तो बोला 1 दिन या 1 दिन से कुछ कम वक्त, या बताएंगे अल्लाह दुनिया में मैं रुका ही कहां। और यहाँ तक जो है, आप अगर हजरत नूह अलैहि वसल्लम के बारे में सुने तो हजरत नूह अलैहि वसल्लम ने 950 साल तो नबुवत की थी,
पहले के टाइम पे लोग ज्यादा जीते थे, तकरीबन 1050 साल उनकी एज थी, 1050 ईयर्स। और जब अल्लाह के पास गए और अल्लाह ने पूछा नूह बता दुनिया कैसी लगी, तो नूह अलैहि वसल्लम जवाब देते या अल्लाह दुनिया ऐसी थी जैसे कि एक रूम के दो कमरे, एक कमरे में दो दरवाजे थे। अब सुनिएगा जवाब, एक कमरे के दो दरवाजे थे, मैं एक में से गया दूसरे में से निकल गया। अब कौन कह रहा है ये बंदा, 1050 साल जीने वाला बंदे का आलम ये है, तो अभी 60-70 साल वालों के आलम आप देख सकते क्या होगा वो, तो ये अब पता ही नहीं चलेगा हम दुनिया में कुछ रहे, क्योंकि वहां का एक दिन 1000 साल का होगा और कयामत का एक दिन, ये जो है ना मालिक यौमिद्दीन, कयामत का एक दिन जो है वो 50,000 साल का होगा, 50,000 ईयर्स। और वहीं पे ही सूरज होगा। आप अभी ये आग तो जो है ना खान साहब, आप बहुत दूर की बात कर रहे हैं, वो जो आग जहन्नम की 70 टाइम्स दुनिया से ज्यादा है, लेकिन ये सूरज जब कयामत के दिन 50,000 साल तक जब बंदों के ऊपर जब तपिश करेगा ना, तो वो बोलेंगे अल्लाह जल्दी तो हिसाब किताब शुरू कर, चाहे हमको जहन्नम में डाल दे। आप समझे, ये मामला होगा वहां पे। और ये सब कहना आसान है, देखा जाएगा, हमारे इमाम बचा लेंगे। अब इमाम का खुद का क्या होगा वो कल कयामत के दिन मालूम हो जाएगा। अगर आप मानते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह। हम आपको ये नहीं कह रहे आप नमाजी बन जाओ या आप हम जैसा कह रहे वैसा, हम ये कहते कि आप खुद से सोचो, आप अल्लाह का कलाम पढ़ो, आप स्टडी करो, और फिर आपका दिल को आप पूछो और अल्लाह से मांगो हिदायत देने वाली जात अल्लाह की, हम कौन होते हैं, और जो आपके दिल में अल्लाह डाले वो काम करो। फिर भी आप नहीं करेंगे तो कल कयामत के दिन मिलेंगे इंशाल्लाह। फिर आप जो है हमको नहीं बोल पाएंगे कि अल्लाह तूने इन लोगों को हिदायत दे दी थी, वो सब माशाल्लाह नमाज पढ़ रहे थे लेकिन हमको नहीं बताया। हम हमारी कोशिश कर रहे हैं, बाकी काम जो है आपका है, और हम अल्लाह से दुआ कर सकते हैं आपके लिए, अल्लाह हम सबको आपके साथ हम सबको हिदायत अता फरमाया। हमें बहुत अच्छा मैसेज, इसी मैसेज के साथ आज का प्रोग्राम एंड करते हैं, अगले प्रोग्राम की तैयारी रखते हैं, ताकि इसी तरह का एक और बेहतरीन मुकम्मल प्रोग्राम गिनान के हवाले से और इसके और राज फाश हो सकें और बात कर सकें। आखिर में बिलाल भाई आप कुछ कहना चाह रहे थे, उसके बाद हम प्रोग्राम को एंड। जी बिलाल भाई। जी माशाल्लाह, मैं ये कहना चाह रहा था इस्माइली भाई बहनों को कि आपको ये सोचना चाहिए कि जहां आप आज हो हम वहां कल खुद भी थे, मगर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमको हिदायत दी, कहीं ना कहीं कैसा स्पार्क हुआ या किसी ने हमको कोई चीज बताई जिसकी वजह से हम कुरान की तरफ मुड़े, वहां से हमको हिदायत मिली और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला का करम हुआ। ये सोचो आप मेरे भाइयों और बहनों। बिल्कुल, सोच से ही स्टार्ट होगा और बात आपके दिल में आपकी आप तक पहुंचा दी अली भाई ने। अल्लाह पाक उनको जजाय खैर अता करे। हमारी दुआ में शामिल रहिए और हमें भी अपनी दुआओं में याद रखिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।